نحمده ونصلي على رسوله الكريم اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واجعل لي وزيرا من اهلي اعوذ بالله ان اكون من الجاهلين رب زدني علما اللهم فقهنا في الدين اللهم اني اسالك علما نافعا رزقا طيبا وعملا متقبلا اللهم انفعني بما علمتني وعلمني ما ينفعني وزدني علما اللهم الهمنا رشدا واعذنا من شرور انفسنا اللهم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه اللهم ارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد كتاب الجنائز جنازے کا بیان. اللہ سبحانہ تعالی نے قرآن میں فرمایا کل نفس ذائقۃ الموت, ہر موت کا مزہ ہر جان کو چکھنا ہی چکھنا ہے. اس خالق مالک نے جو زی روح اس دنیا میں لیونگ چیز اس دنیا میں بھیجی اس کو موت کا مزہ چکھنا ہے. موت اٹل حقیقت ہے اور انسان کی زندگی ملک الموت کی ایک ملاقات کی مار ہے. قرآن میں فرمایا گیا وَإِذْ أَحَدَكُمُ الْمَوْتِ, کہ جب کسی کی موت کا وقت آ جاتا ہے تو کیا ہوتا ہے, توفت رسولنا وہم لا یفرطون, اس کے بھیجے ہوئے اللہ کے بھیجے ہوئے فرشتے اس کو فوت کر دیتے ہیں اور پھر وہ کمی نہیں کرتے. فرشتے تو اللہ کے اطاعت گزار, یفعلون ما یؤمرون, جو حکم دیے جاتے ہیں وہ کرتے ہیں. وہ ملک الموت جب آ جاتا ہے کسی کی روح قبض کرنے کے لیے, اس کو دنیا سے رخصت کرنے کے لیے, تو اس کو کوئی ہرا نہیں سکا, کوئی پلٹا نہیں سکا, کوئی پچھاڑ نہیں سکا, کوئی لوٹا نہیں سکا, کوئی ڈرا نہیں سکا, کوئی سودا کر کے اس کو واپس جانے پر راضی کر نہیں سکا. کوئی بڑے سے بڑا حاکم, کوئی بڑے سے بڑا جاگیردار, کوئی وڈیرا, کوئی انڈسٹریلسٹ, کوئی سیاستدان, کوئی بزنس مین, کوئی پہلوان, کوئی بڑے سے بڑا عالم, کوئی بڑے سے بڑا عابد, جب موت کا وقت آتا ہے تو وہ جس کو لینے آتا ہے اس کو لے کر ہی جاتا ہے. وہ کسی کا رونا, کسی کا تڑپنا, کسی کا سسکنا, کسی کا بلکنا, کسی کی اس وقت کی ضرورت اہمیت کو نہیں, جب اللہ کا حکم آتا ہے تو وہ لینے آ جاتا ہے اور وہ لے کر ہی جاتا ہے. کتنی دفعہ دیکھا میں نے اور آپ نے, اولادیں تڑپ رہی ہوتی ہیں, سسک رہی ہوتی ہیں, بیٹیاں منتیں کر رہی ہوتی ہیں, بیٹے ڈاکٹروں سے کہہ رہے ہوتے ہیں ڈاکٹر صاحب آپ نے جو لینا ہے لے لیں, آپ نے جتنے پیسے لینے ہیں جو کرنا ہے کر لیں, میری ماں کو بچا دیں, میرے باپ کو بچا دیں, ایسے ہاتھوں میں سے لے جاتا ہے. مائیں تڑپتی رہ جاتی ہیں, ایڑیاں رگڑتی سسکتی رہ جاتی ہیں. ہسپتالوں کے کوریڈورز میں کتنی دفعہ نظر آتا ہے مائیں بلکتی پھرتی ہیں, تڑپتی پھرتی ہیں, روتی پھرتی ہیں, سسکتی پھرتی ہیں, لیکن ہاتھوں میں سے جوان اولاد کو لے جاتا ہے وہ ملک الموت. نوٹوں کی بوریاں ان کے منہ کھول دیے جاتے ہیں, پانی کی طرح پیسہ بہانے کو اولادیں والدین تیار ہو جاتے ہیں اس موقع پر اپنے پیارے کو بچانے کے لیے, روکنے کے لیے. بڑی سے بڑی مشینیں, لیٹسٹ ٹیکنالوجی, وینٹیلیٹرز, لائف سیونگ ڈرگز, کارڈیو پلمنری ریسسیٹیشنز, بہترین کنسلٹنٹس, بہترین اطباء, لیکن نہیں, وہ جس کو لینے کے لیے آیا ہے اس کو لے جاتا ہے اور پھر جس کو لینے کے لیے آتا ہے اسی کو لے کر جاتا ہے. گھر میں ایک 99 سالہ بوڑھا فالج زدہ دادا موت کا منتظر
एड़ियां रगड़ता सिसकता रह जाता है, लेकिन वो जवान 18 साल के पोते को लेने आया उसको ले जाता है। ये मौत अटल हकीकत है। कितने इसका मजा चख चुके, कितने मैं और आप इसके मुंतजर, हम अपने कितने प्यारों को रुखसत कर चुके, अपने हाथों से घुसला के कफना के हमारे प्यारे हमने अपने भाइयों अपने रिश्तेदारों के हवाले किए, उनके कंधों पे सवार होके उनको कब्रों के हवाले कर दिया। अल्लाह अल्लाह, हमने उनको उनको कब्र की मट्टी नहीं तेरी रहमतों के हवाले किया था। अल्लाह उनको अपनी रहमतों से ढांप लेना, अल्लाह उनको अपने सालहीन के सफ में शामिल फरमा लेना, अल्लाह उनके सारे मरहले आसान कर देना, अल्लाह उनके तमाम कमियों लग्जशों को अल्लाह बख्श देना, और अल्लाह उनके सवाल नेक आमाल को अल्लाह बेहतरीन बेहतरीन बढ़ा चढ़ा के कबूल फरमाना। अल्लाह हमारी और उनकी आर्जी जुदाइयों को जन्नत के बाला खानों की मुलाकातों से दूर फरमा देना। और जब वो मलिकुल मौत ले जाता है तो कैसे रूह निकल जाती है, बेकमो कास्त वो शख्स, वो मैयत अपने घर के आंगन में, वो घर जो शायद एक कागज के टुकड़े में उसके नाम था, जिसको वो शायद अपना घर समझता था, उसी घर के आंगन में जिसको उसने बनाया सजाया भरा, और जिसके एक एक चीज को कितनी मोहब्बत और शौक से उसने इकट्ठा किया, आज वो सब चीजें कौन ले जा रहा है, कहां लूट रही है, कहां टूटी जा रही है, कुछ कुछ खबर नहीं। उसका एक से एक लिबास लटके का लटका ही रह जाता है, वो कलफ लगे हुए डिजाइनर के जोड़े पहन के तो आज वो सादा कफन। खुशकिस्मत और समझदार तो वो हैं जो जिंदगी की मोहलत अमल में रब पसंद लिबास अपना ले, अल्लाह हमें उनमें बनाते। उसकी एक से एक ज्वेलरी उसकी दराजों में उसकी क्लासेट्स में वो भरी की भरी वैसी की वैसी, खाली हाथ बगैर किसी जेबो जीनत के, उसके बेड स्प्रेड्स उसकी अपहोल्स्ट्रीज उसकी टेपेस्ट्रीज, कितने बड़े बड़े फोर पोस्टर्स। नसीब क्या होता है, एक वो लकड़ी का खाट जिसको शायद मैंने और आपने कभी आंखें खोल के देखा भी नहीं, वो मस्जिद के कोने में पड़ा हुआ होता है। एक से एक गाड़ियां उसके गैराज में खड़ी हैं और बस उस दिन एक एम्बुलेंस में डाल के घर से रुखसत हो जाते हैं। आप ये वो सवारी है कि वापस नहीं आएगी। उसकी अपनी उसकी प्यारियां उसकी बेटियां उसकी नवासियां उसकी पोतियां रोती सिसकियां लेती उसको अपने प्यारों के हवाले कर देती हैं, वो अपने कंधों पर सवार करके मट्टी के हवाले कर देते। उसके अपने वो बच्चे वो उसके अपने अपने माँ जाए अपने जिगर के टुकड़े जिसको उसने पाला उन्हें पोलता उसे सिखाया उसे पढ़ाया, वो उसके ऊपर मट्टी डाल के आ जाते हैं। मनो टनो मट्टी तले क्या क्या सूरतें थी जो खाक में पिन्हा हो गई। सिकंदर आजम भी वहीं चला गया और इतने बड़े बर्रे सगीर की मलका नूर जहां भी वहीं दफन कर दी गई। मनो टनो मट्टी कबर वो कीड़ों का घर। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ए इब्ने आदम दुनिया को हिरस की निगाह से ना देख, कबर का कीड़ा सबसे पहले आंख ही को खाता है, लेकिन हिरस हवस तमा तकासुर का शौक लस्ट एंड डिजायर ऑफ मनी, वो जो अल्लाह सूरह तकासुर में फरमाते हैं, अलहाकुम तकासुर हत्ता ज़ुरतुमुल मुकाबिर कल्ला सौफा तअलमून सुम्मा कल्ला सौफा तअलमून। गफलत में डाल दिया तुमको तकासुर ने, यही तो है आज। इब्ने आदम के पास दो वादियां भी सोने की हो तो वो कहता है कि मुझ पर मेरे पास तीसरी मजीद हो, कि वो मौत की अटल हकीकत है। अल्लाह हमें इस मौत और इसके बाद के सफर की तैयारी की फिक्र अता फरमाए, अल्लाह उसकी आगही उसका यकीन अता फरमाए, और अल्लाह जिंदगी की मोहलत अमल में उस सफर की तैयारी के मरहले एक एक मरहले को जान के उसके मरहले की आसानी के अमल अपनाने की तौफीक अता फरमाए। आज और कल के सेशन में हम किताबुल जनाइज हदीस का मुतालिया करेंगे। पहले मुख्तसर सा खुलासा बता दूंगी और फिर उसके बाद इंशाल्लाह जब खुलासे के पस मंजर में हम हदीस पढ़ते जाएंगे तो उन तमाम स्टेप्स की जो मैंने आपको बताया होगा उसकी तस्दीक होती चली जाएगी। मौत की खबर के आते ही या मौत के आते ही जो पहला कलमा इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, सूरह बकरा में अल्लाह ने फरमाया है कि मोमिनों
اور صابرین کی صفت کیا ہوتی ہے؟ الذین اذا اصابتهم مصیبۃ قالوا انا للہ وانا الیہ راجعون. تو یہ سب سے بڑی تکلیف موت کی, کسی پیارے کی, کسی رشتہ دار کی, کسی عزیز کی جدائی کی, جو یہ موت کی خبر ہے, اس پر سب سے پہلے انا للہ و انا الیہ راجعون قرآن نے فرمایا اور حدیث نے سکھایا. اس کے بعد اللہم اجرنی فی مصیبتی واخلف لی خیر منہ, اس پر صبر ہے, اپنی موت کو یاد کرنا ہے, اس کے سفر عدم کو یاد کرنا ہے اور پھر موت کی خبر دے دینی رشتہ داروں کو, قرابت داروں کو. انشاءاللہ اس میں بات ہوگی. ابھی میت کی آنکھیں, اس کا منہ اگر کھلا ہے تو بند کر دینا, اس کے ہاتھ پاؤں سیدھے کر دینا, چہرہ سیدھا کر دیا جاتا ہے, اور اگر کوئی زیورات وغیرہ ہیں, کوئی گھڑی وغیرہ ہے تو اتار دی جاتی ہے. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے کہ ہلکی دھاری دار رنگ کی چادر اس موقع پر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اوپر ڈالی گئی تھی. اس کے بعد میت کا غسل. میت کے غسل کا طریقہ اگر میں مختصراً پہلے درج کروں گی, لیکن ہم پڑھتے جائیں گے تو انشاءاللہ واضح ہوتا جائے گا. میت کے غسل کے معاملے میں ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جو قریب ترین رشتہ دار ہیں, بیٹی ہے, بہوئیں ہیں, نواسیاں, پوتیاں, بہنیں, جو قریب ترین رشتہ دار ہیں, رحم کے رشتے, ان کا غسل کرانا بہتر ہے. ایک حائضہ عورت بھی غسل کروا سکتی ہے, اور کوشش یہ ہونی چاہیے کہ کم سے کم لوگ اس وقت موجود ہوں. صرف وہ لوگ جنہوں نے غسل کرانا ہے یا جنہوں نے مدد اور معاونت کرنی ہے, وہ لوگ اس کو صرف مشاہدے کے لیے اس موقع پر وہاں پہ ہونا ضروری نہیں ہے. اور پھر یہ کہ میت کا کوئی عیب دیکھا جائے گا تو اس پر پردہ ڈالا جائے گا. جگہ ایسی ہونی چاہیے جس میں پردے کا اہتمام ہو, کہیں سے کوئی نظر وغیرہ نہ آئے, پانی کھلا اور وافر, اور پانی کی نقاسی کا بہترین انتظام ہونا چاہیے. غسل کے لیے ایک لکڑی کا تخت, وہ تخت جس کے سرحانے کو تھوڑا سا اونچا کر لیا جاتا ہے, چاہے اینٹیں وغیرہ رکھ کے, اور پھر ایک کھاٹ جس میں وہ کفن کو لگا دیا جاتا ہے. میت کو چارپائی سے ایک چادر کے ذریعے, جو جسم کے نیچے پہلے دائیں اور بائیں کروٹ کر کے نیچے ڈال دی جاتی ہے, اس چادر کے ذریعے اٹھا کر غسل والے لکڑی کے تخت پر ڈالا جاتا ہے. اور پھر اسی طرح سے جیسے چادر نیچے رکھی گئی تھی, ویسے ہی دائیں اور بائیں کروٹ دے کر وہ چادر نیچے سے نکال لی جاتی ہے. پھر میت کو غسل دینے سے پہلے شروع ہی میں یہ اہتمام کیا جاتا ہے کہ موٹی دبیز, نان ٹرانسپیرنسی, ذرا کچھ ڈارک کلرز کی یا پرنٹڈ سی, برائٹ سی کوئی ایسی چادر جس کے اندر سے کچھ نظر نہ آئے اور جھلکے نہ اور ٹرانسپیرنٹ نہ ہو, وہ اوپر تان دی جاتی ہے. کیونکہ تھرو آؤٹ دا پروسیجر, غسل کے پروسیجر, طہارت, وضو یا کفن پہنانے کے آخری مرحلے تک یہ چادر اوپر ہی رہتی ہے, کیونکہ میت کے سطر پر نظر نہیں ڈلے گی. اور میت کو غسل دینے والے لگاتار اپنے ہاتھ پر کسی نہ کسی شکل کی کوئی تھیلی یا غلاف, گلبس وغیرہ پہن کے رکھیں گے, کیونکہ اس کے جسم اور سطر کو ہاتھ بھی نہیں لگے گا, نہ نظر چھوئے گی نہ ہاتھ چھوئے گا. وہ چادر تان دی جاتی ہے, اور پھر کپڑے جو ہیں وہ کینچی وغیرہ کی مدد سے کپڑے جو ہیں وہ اتار لیے جاتے ہیں, لباس کاٹ کے بھی اتارا جا سکتا ہے. اور پھر اس کے بعد میت کو سرحانے کی جانب سے تقریباً 45-60 ڈگریز کے اینگل پر کوئی ایک شخص اپنے کندھے پر ٹیک وغیرہ دے کر ذرا سا آسرا کر کے اونچا کر کے بٹھایا جاتا ہے ریکلائن پوسچر میں, اور وہ شخص جس نے غسل دینا ہے وہ اپنے دائیں ہاتھ سے پیٹ کے نیچے لور ایبڈومن میں رائٹ, سینٹر اور لیفٹ جو ہے وہ ہلکی ہلکی, جسے کہتے ہیں کہ گردش دینے والی سرکلنگ موومنٹس کے ساتھ ہلکا سا پریشر لور ایبڈومن پہ دیتا ہے. اس کا مقصد یہ ہوتا ہے کہ اگر کچھ ویسٹ یا فضلات وغیرہ ابھی جسم کے اندر رہ گئے ہیں تو وہ خارج ہو جائیں. اور پھر یہ کرنے کے بعد استنجا کیا جاتا ہے. پھر میں دہرا رہی ہوں, ہاتھوں پر گلوز یا دستانے وغیرہ ہوں گے, پانی لگاتار ساتھ اچھی طرح بہایا جاتا ہے تاکہ یہ فضلات وغیرہ جو ہیں یہ نقاسی پانی کے ساتھ ہی یہ خارج ہو جائیں. اچھی طرح استنجا کرنے کے بعد اور پانی کثرت سے بہانے کے بعد وائپر وغیرہ مار کے یہ ساری گندگی اور پلیدگی جو ہے اس کو دھو کے صاف کر دیا جاتا ہے. اس کے بعد میت کو سرحانے پر واپس نارمل پوزیشن میں لانے کے بعد سر کے بال وغیرہ کھول دیے جاتے ہیں. اور پھر اس کے بعد اب وضو, نارمل طریقے سے وضو, وہ غسل دینے والا میت کی طرف سے وضو کی نیت یا ارادہ کر کے بالکل انہی سٹیپس میں وضو کراتا ہے جیسے ہم اپنے نماز کی طرح وضو کرتے ہیں, یا اپنی پاکی یا طہارت کے طریقے سے
कि गुसल से पहले वुजू किया जाता है, तो बिस्मिल्ला पढ़ने के बाद पहले दोनों हाथ, पहले दायां हाथ फिर बायां हाथ घुट तक धोए जाते हैं, फिर एक रुई वगैरह गीली करके, क्योंकि ज़ाहिर है मैयत को कुली और नाक में पानी तो नहीं चढ़ाया जा सकता, तो एक रुई या कोई इस किस्म की चीज़ को हल्का सा तर करके होठों को और दांतों वगैरह के ऊपर मल दिया जाता है और नाक की नॉस्ट्रल्स और नथनों को भी साफ कर दिया जाता है। उसके बाद हाथ के लब से चेहरे को, पेशानी के बालों से लेकर ठोड़ी के नीचे तक और एक कान की लौ से लेकर दूसरे कान की लौ तक, जैसे हम वुजू में करते हैं, चेहरे को 3 दफा धोया जाता है। और फिर उसके बाद हाथ को, बाजू को, कोनियों तक 3 दफा पहला दाएं और फिर बाएं वुजू की तरह। ये धोने के बाद सर का मसा, वो वुजू कराने वाला मुकम्मल सर का मसा करता है। उसके बाद पांव धो दिए जाते हैं। उंगलियों में खलाल उसी शक्ल में होगा, अगर ख्वाहिश है तो किया भी जा सकता है और छोड़ा भी जा सकता है। गुसल करा लेने के बाद नाक में और कान में रुई वगैरह महज इसलिए डाल दी जाती है ताकि अंदर जिस्म में पानी दाखिल ना हो। उसके बाद सबसे पहले वो बाल जो धुले हुए थे उनको पानी के साथ अच्छी तरह धोया जाता है। गुसल का करना ताक मर्तबा है, 3, 5 या 7, 7 से ज़्यादा करना मना है। लेकिन पहली दफ़ा खालिस साफ ताज़ा फ्रेश पानी के साथ, दूसरी दफ़ा बेरी वाले पत्तों के साथ और तीसरी दफ़ा फिर काफूर मिले पानी के साथ गुसल किया जाता है। गुसल का पहला मरहला जब खालिस पानी के साथ है तो सर के बालों को अच्छी तरह पहले सेंटर में 3, फिर राइट में 3, फिर लेफ्ट में 3 दफा धोते हुए अच्छी तरह पानी पोर करके बालों की जड़ों पे मसा करके ये इंश्योर कर लिया जाता है, जैसे जनाबत के गुस्ल में हमने तरीका सीखा। सर को धोने के बाद पहले दायां हिस्सा जिस्म का आगे से और पीछे से अच्छी तरह पानी डालकर मल के, ताकि जिस्म के एक एक क्रीजेस और फोल्ड्स के अंदर, उंगलियों के दरमियान, कोनियों के पीछे, घुटनों के पीछे, क्रीजेस के अंदर पानी दाखिल हो जाए। और फिर राइट साइड पर आगे और मैयत को करवट देके पीछे से अच्छी तरह पानी बहा के जिस्म को मल के तर कर लिया जाता है ताकि कोई बाल बराबर इलाका भी खुश्क ना रह जाए। दूसरी दफ़ा बेरी के पत्ते जो पानी में डाल के अच्छी तरह उबाल लिए गए हैं कि पानी में झाग हो, वो इस्तेमाल किए जाते हैं। और साथ साबुन, शैम्पू या बॉडी वॉश वगैरह भी इस्तेमाल किया जा सकता है। सर के बाल जो खुले हैं उसमें शैम्पू वगैरह डाल के अच्छी तरह मलने के बाद ये बेरी वाला पानी बहा दिया जाता है और इसी तरह फिर बाकी जिस्म पर बॉडी वॉश या सोप वगैरह जो अवेलेबल है या जो डिज़ायरेबल है उसके साथ साबुन लगा के इसी तरह राइट पहले आगे और पीछे करवट देकर और फिर लेफ्ट आगे और पीछे करवट राइट की तरफ देकर जिस्म को धो दिया जाता है। उसके बाद काफूर को पानी में, चूंकि पहले किसी बर्तन में, पहले पानी में हल्के से नीम गर्म पानी में काफूर को पहले डाल दिया गया था, वो जब हल हो चुका है तो अब उसको सारे पानी में मिलाकर फिर ये काफूर मिला पानी जो है वो जिस्म पर उसी अंदाज में, सर पर, जिस्म पर आगे पीछे, राइट पहले और लेफ्ट बाद में, इस शक्ल में पूरे जिस्म पर पानी बहा दिया जाता है। और इन तीनों दफ़ों में यही इंश्योर किया जाता है कि कोई बाल बराबर इलाका खुश्क ना रह जाए। काफूर के बाद थोड़ी देर पानी को, काफूर मिले पानी को अच्छी तरह जिस्म पर बहाने के बाद थोड़ी देर का वक्फा ताकि ये काफूर जिस्म में अच्छी तरह जज़ब हो जाए। और फिर उसके बाद तौलिया वगैरह जो है वो जिस्म के ऊपर रख के जिस्म को खुश्क कर लिया जाता है। जैसे मुंतकिल करने वाली चादर को पहले नीचे से निकाला गया था, फिर दोबारा एक खुश्क चादर को उसी लकड़ी के तख्त के ऊपर मैयत को राइट और लेफ्ट जो है टर्न करके वो चादर नीचे डाली जाती है और उसी की मदद से उसको उस खाट पर मुंतकिल कर दिया जाता है जिस पर पहले कफन तैयार करके पहनाने के लिए एक ऑर्डर में सेट कर दिया गया है। कफन मर्दों के लिए हम पढ़ेंगे 3 कपड़ों पर मुश्तमिल है, ख़वातीन के लिए 5 कपड़ों, 2 कपड़ों का इजाफा करके 5 कपड़ों पर मुश्तमिल है। उस मैयत को कफन को पहले जो सेट किया जाता है, पहले वो पट्टियाँ, एक जो सर के ऊपर, एक कमर के ऊपर और एक पांव के नीचे, वो 3 पट्टियाँ, बाहर वाली चादर नीचे डाली जाती है, उसके ऊपर पट्टियाँ डाली जाती हैं। ये इजाफी चादर है, अगर कोई चाहता है तो इसको रखा जा सकता है एक्स्ट्रा पर्दे के तमाम से। वो इजाफी चादर नीचे, उसके ऊपर वो 3 पट्टियाँ, इन 3 पट्टियों के ऊपर फिर बाहर के लिफाफे या गिलाफ वाली चादर को डाल दिया जाता है। इसके ऊपर पहले कुर्ता और कुर्ते का जो कट है उसको पीछे की तरफ लटका दिया जाता है, कुर्ते के बैक को चारपाई के ऊपर या खाट के ऊपर और फ्रंट को बैक की तरफ लटका दिया जाता है। उसके ऊपर सीना बंद रखा जाता है और फिर उसके ऊपर तह बंद रख दिया जाता है। मैयत को इस सेट किए हुए अरेंज्ड कफन के ऊपर उस चादर के साथ मुंतकिल करने के बाद दाएं और बाएं करवट दे के ये चादर को निकाल लिया जाता है और जिस्म को मजीद खुश कर लिया जाता है अगर कहीं तरी मौजूद है। लेकिन इसमें याद रखिएगा कि
सारे के सारे मरहले में ऊपर वाली चादर लगातार तानी जाएगी ताकि किसी के सतर पर किसी की गुसल करने वाले, कफन पहनाने वाले या मुआवनीन की नज़र ना पड़े। इसके बाद सबसे पहले तहबंद पहनाया जाता है, पहले लेफ्ट साइड को रैप किया जाता है, फिर उसके ऊपर राइट साइड को अच्छी तरह रैप करके पीछे टक इन कर दिया जाता है, फिर सीना बंद, और फिर उसके बाद सर के ऊपर से कुर्ता पहना दिया जाता है। और फिर बालों के हवाले से ये कि कंघी की भी जा सकती है या हाथों से ही सिर्फ बालों को उंगलियों से सीधा भी किया जा सकता है, कंघी करना मुस्तहब है। उसको तीन लटों की शक्ल में भी बालों को रखा जा सकता है या बालों को चुटिया की शक्ल में, अलहदा तीन चुटिया की शक्ल में गूंद कर उसको कंधे के ऊपर नहीं, आगे नहीं, पीछे रख के सर के ऊपर सर बंद बांध दिया जाता है। फिर ऊपर वाला गिलाफ पहले लेफ्ट साइड को और फिर उसके ऊपर राइट साइड को पैक अप करके फिर पट्टियां एक सर के ऊपर, एक कमर की सतह पर और एक पांव की शक्ल में बांध दी जाती है। अगर कोई मजीद चाहे तो ऊपर वाली चादर को ज्यादा पर्दे के लिए लपेटा जा सकता है। चेहरे को खोल दिया जाता है और मैयत को लोगों को देखने की इजाज़त दी जाती है। छुआ भी जा सकता है, बोसा भी लिया जा सकता है, चेहरे को महरम देख भी सकते हैं। और उसके बाद हमें ये पता चलता है कि मैयत के ऊपर कोई फूलों की चादर डालना या किसी किस्म के कुरान की आयात या कुरान की सूरतों पर लिखी हुई आयात पर कोई चादर डालना, ये हदीस और सुन्नत से साबित नहीं है। मैयत के सरहाने कुछ खास कुरान की सूरतें या आयात या राहदारी की शक्ल में सूरह बकरा पढ़ना, ये कोई चीज़ें हदीस से साबित नहीं हैं। और ना ही मैयत को उठाते हुए कोई कलमा तकबीर पढ़ना या कलमा शहादत पढ़ना, ये भी हदीस और सुन्नत से साबित नहीं है। मैयत को कब्रिस्तान में या पहले मस्जिद में जाके जनाजा अदा किया जाता है और जनाजा तीन तकबीरात पर मुश्तमिल है, इंशाल्लाह बात होगी। और फिर उसके बाद मैयत को कब्र के हवाले करने में पहले सरहाने और फिर पाइंती की जानिब उतारा जाता है, पहले पाइंती और फिर सरहाने की जानिब से उतारा जाता है। और अक्सर रवायात से ये पता चलता है कि मैयत का चेहरा दाईं तरफ करके ऐसा पोजीशन होती है कि उसका चेहरा किबले की तरफ फेर दिया जाता है। कब्र के ऊपर मिट्टी डाली जाती है, अंदर ईंटों का लगाना नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से साबित नहीं है। कब्र सीधी यानी लहद भी हो सकती है और कब्र बगली भी हो सकती है। और मिट्टी सिर्फ डाली जाती है और हदीस से पता चलता है कि सिर्फ एक कोहान के बराबर, एक बालिश्त के बराबर जो है कब्र को ऊंचा कोहान की शक्ल में हल्का सा बनाया जा सकता है। पुख्ता कब्रें बनाना हदीस और सुन्नत की तालीमात के बरखिलाफ है। सरहाने पर कोई चीज गाड़ी जा सकती है निशानी अलामत या पहचान के तौर पर। कब्रों के ऊपर अगर बत्तियां लगाना या चादरें चढ़ाना या फूलों की चादरें चढ़ाना, ये सब चीज़ें सुन्नत से साबित नहीं है। और ना ही कब्र के सरहाने बैठकर कुरान की तलावत करना अजाब कब्र से निजात के लिए, ये भी सुन्नत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या हदीस की ताकीद से साबित नहीं है। अल्लाह हमें अहदीस की इन तालीमात को समझने और अपनाने और इन्हीं तक अपने आप को सही तरीके से महदूद रखने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह हमें अपने वारिसों को भी यही बेहतरीन वसीयतें करने की तौफीक अता फरमाए। बाब नंबर एक, जिस शख्स की आखिरी बात ला इलाहा इल्लल्लाह हो, हदीस नंबर 633। हज़रत अबू ज़र ग़फ़ारी रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से रवायत है कि उन्होंने फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, मेरे रब की तरफ से मेरे पास एक आने वाला आया, उसने मुझे खुशखबरी दी कि मेरी उम्मत में से जो शख्स बाई हालत फौत हो चुका कि वो अल्लाह के साथ किसी को शरीक न करता हो तो वह जन्नत में दाखिल होगा। मैंने अर्ज किया, अगरचे उसने जिना और चोरी की हो? आपने फरमाया, हाँ, अगरचे उसने जिना किया हो और चोरी भी की हो। इसी तरह हदीस नंबर 634 हजरत अब्दुल्ला रजी अल्लाह तआला से रवायत है कि उन्होंने फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स इस हाल में फौत हुआ कि वो अल्लाह के साथ शिर्क करता था वो दोजख में दाखिल होगा। और मैंने कहा, जो शख्स इस हाल में फौत होगा कि वो अल्लाह के साथ शिर्क नहीं करता होगा तो वो जन्नत में दाखिल हो जाएगा। शिर्क, इन शिर्क लज़ुल्म अज़ीम, इसमें कोई शक की बात नहीं कि अल्लाह के साथ शरीक करना सबसे बड़ा जुल्म है। अल्लाह की ज़ात में, उसकी सिफात में, उसके इख्तियारात में, उसकी इबादात में किसी शक्ल में भी शिर्क किया जाएगा, चाहे वो शिर्क जली है, चाहे वो खफी है, चाहे वो शिर्क अकबर है, चाहे वो शिर्क असगर है। ये अल्लाह की ज़ात के साथ शिर्क जो है वो सबसे बड़ा गुनाह है।
और अल्लाह सुबहाना ताला ने खुद कुरान में ये फरमा दिया है, ऐलान फरमा दिया है कि जो शख्स शिर्क से तौबा किए बगैर दुनिया से रुखसत हो जाएगा ये वो वाहिद शख्स है जिसको अल्लाह माफ़ नहीं करेगा। शिर्क वो वाहिद गुनाह है कि जिससे तायब हुए बगैर, ये नहीं कि अगर तौबा कर लिया तो बड़े बड़े तौबा करने वालों को तो अल्लाह ने बख्श दिया, लेकिन अगर मरते दम तक वो अकीदा शिर्क का रखेगा और अमल मुश्रिकाना अपनाएगा और वो तौबा और इस्लाह किए बगैर दुनिया से रुखसत हो गया उस शिर्क की ईमान और शिर्क की अकीदे और अमल की हालत में, तो फिर उसके लिए बख्शिश का वादा हदीस से मौजूद नहीं है। अल्लाह हमें शिर्क की हकीकत को समझने, उसको पहचानने, उससे इज्तनाब और कराहत करने और अल्लाह सुभाना ताला तौहीद को समझने, तौहीद पे जमने, इस पर डटने और इसी पर मरते दम तक साबित कदम रहने की तौफीक अता फरमा। बाब नंबर 2, जनाजे में शरीक होने का हुक्म। हदीस नंबर 635, हजरत बिरा बिन आजिब रजी अल्लाह ताला से रवायत है कि उन्होंने फरमाया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें 7 बातों का हुक्म दिया और 7 चीजों से मना किया। जिन बातों का हुक्म दिया था वो क्या है कि जनाजों के हमरा जाना, मरीजों की अयादत करना, दावत कबूल करना, मजलूम की मदद करना, कसम को पूरा करना, सलाम का जवाब देना और छींकने वाले को दुआ देना। आपने चांदी के बर्तन, सोने की अंगूठी, रेशम, दीबा, कौज़ और इस्तबरक से मना फरमाया। अल्लाह ने कुरान में भी डूज़ और डोंट्स को बड़े वाज़े तौर पर बताया ना। अल्लाह ने जैसे सूरा अन्नहल की आयत नंबर 90 में आता है, इन्नल्लाहा यामुरु बिल अदली वल एहसान व ईताई ज़िल क़ुरबा व यनहा अनिल फ़हशाई वल मुनकर वल बगी। तो 3 डूज़ हैं और 3 डोंट्स हैं कुरान में। हर जगह हलाल हराम, जायज़ नाजायज़, डूज डोंट्स, अमर नहीं वजाहत से बताए गए। तो हदीस में भी ये तरीका नज़र आता है और अल्लाह ने कुरान में ये भी फरमाया है, अल्लाह ने सूरह हशर में फरमाया कि जो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हें दें उसको ले लो और जिससे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम्हें रोकें उससे रुक जाओ। तो यहाँ पर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से 7 चीज़ों से रोका गया है और 7 चीज़ें करने का हुक्म दिया गया। ये जो 7 चीज़ें करने का हुक्म दिया गया है उनमें 5 तो वही है ना जो मोमिन के मोमिन पर हक हैं, मोमिन के मोमिन पर जो हक हैं उनमें से 5 तो वो बताए गए हैं और इसके अलावा 2 इजाफी जो बताए गए हैं वो मजलूम की मदद करना और कसम को पूरा करना। पहले जो 2 बताए गए हैं, जनाजों के हमराह जाना और मरीज़ की इयादत करना, ये तो बाहमी मोहब्बत है, ये तो आपस में बाहमी मोहब्बत है, इज़हार है, इखलास है, भाईचारा है, एक दूसरे की खबरगीरी है, एक दूसरे की मदद और मुआवनत है, दुख सुख खुशी गमी में एक दूसरे के दुख बांटना है, किसी का सहारा मदद बनना है। ये पहले 2 तो वो हैं। फिर उसके बाद दावत कबूल करना है कि ये भी मोहब्बत का तकाजा है, मोहब्बत से कोई बुलाता है, लेकिन दावत कौन सी कबूल की जाएगी जो किसी जायज़ और हलाल किस्म की महफिल की है। अगर किसी कॉन्सर्ट पर या बेहयाई की नाच गाने की महफिल पर या फर्शी गाने की महफिल पर या आजकल की बेहयाई वाली मेहंदियों और ढोलकियों और माइयों और ब्राइडल शावर की महफिलों पर दावत दी जा रही है तो ऐसी दावत के हवाले से वो हक नहीं है और ना ही नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ताकीद है उसके खिलाफ। तो कुरान में हुक्म है ना कि जब तुम किसी ऐसी महफिल से गुजरो जहां अल्लाह की आयात का मजाक उड़ाया जा रहा है तो फला तक़ुदू मअहुम, तुम उनके साथ मत बैठो। मजलूम की मदद करना, जाहिर है जो ओप्रेस्ड है, जो डिप्राइव्ड है, जो अंडर प्रिविलेज है, जिसके ऊपर जुल्म और ज्यादती की जा रही है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था ना कि जब तुम जालिम और मजलूम को देखो तो दोनों की मदद करो। तो साहबा ने फरमाया कि मजलूम की तो मदद करेंगे, हम जालिम की कैसे मदद करेंगे। आपने फरमाया जालिम की मदद यह कि उसका हाथ थाम लो। तो मजलूम की मदद करना और छींकने वाले को दुआ देना और सलाम का जवाब देना, क्योंकि बेहतरीन तोहफा जो एक मोमिन दूसरे मोमिन को देता है वो क्या है, वो दुआ का तोहफा। आपने चांदी के बर्तनों से मना किया। शरीयत में सोने और चांदी दोनों किस्म के बर्तनों में खाने से, सिर्फ मर्दों को नहीं औरतों मर्दों सब मुसलमानों को सोने और चांदी के बर्तनों में खाने से मना किया गया। इसकी सबसे बड़ी हिकमत यह है कि ये एक तो रिया है, दिखावा है, नमूदो नुमाइश है, ये तकासुर है, और फिर इसकी वजह से वो सोने चांदी का वो हिरस हवस तमा लालच बढ़ जाता, ये इसराफ है और ये वेस्टफुल तरीका कार है। इसराफ पे नहीं बल्कि ये तो तबजीर के हद पे पहुंचता है। सोने चांदी के बर्तनों में खाना खाना इसराफ से बढ़ के ये क्या, ये तबजीर है, और तबजीर करने वाले तो कानू इखवान शयातीन वो शैतान के भाई बंद बन जाते, और इसराफ करने वाला अल्लाह की मोहब्बत से महरूम और अल्लाह के महबूब बंदों की सबसे खारिज हो जाते। और फिर वैसे भी इसमें आप ये देख लीजिए कि इसमें
एक ऐश परस्ती भी, और इसमें तकब्बुर की एक अलामत भी है। और सोने की अंगूठी और रेशम के हवाले से हमें पता चलता है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह फरमाया था कि सोना और रेशम मेरी उम्मत के मर्दों के लिए हराम, लेकिन मेरी उम्मत के औरतों के लिए जायज़ और हलाल करार दे दिया गया। तो मर्दों के लिए चांदी तो मना नहीं है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से भी साबित है कि सोने के अलावा किसी और किस्म की अंगूठी पहनना जो है वो जायज़ है, लेकिन सोना मर्दों के लिए मना है। चाहे वो अंगूठी है, चाहे वो बटन है, चाहे वो स्टड्स हैं, चाहे वो घड़ी है, कोई भी चीज़ इस पर बात हो चुकी है। और रेशम भी मर्दों के लिए मना किया गया है। बाब नंबर 3, जब मुर्दा कफन में लपेट दिया जाए तो उसके पास जाना। हदीस नंबर 636, हज़रत उम्मे अला एक अंसारी खातून से रवायत है जो इन औरतों में शामिल थी जिन्होंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बैत की थी। उन्होंने फरमाया कि जब मुहाजरीन बजरिया कुरा अंदाजी तकसीम हुए तो हमारे हिस्से में हज़रत उस्मान बिन माजून रजी अल्लाह ताला अन्हु आए, जिनको हम अपने घर ले आए, और वो अचानक मर्ज़ वफ़ात में मुब्तला हो गए। जब उनका इंतकाल हो गया तो हमने उन्हें गुसल दिया और उन्हें कपड़ों में कफनाया और उनके कपड़ों में कफना दिया। दरी रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए। मैंने कहा, ए अबू साहिब, तुम पर अल्लाह की रहमत हो, मेरी शहादत तुम्हारे लिए यह कि अल्लाह ताला ने तुम्हें सरफराज कर दिया। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम्हें क्या मालूम कि अल्लाह ने उन्हें इज्जत दी है? मैंने अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मेरे माँ बाप आप पर फिदा हों तो फिर अल्लाह किसे सरफराज करेगा? आपने फरमाया, बेशक उन्हें अच्छी हालत में मौत आई है, वल्ला मैं भी उनके लिए भलाई की उम्मीद रखता हूँ, लेकिन अल्लाह की कसम, मैं अल्लाह का रसूल होकर अपने मुतालिक ये नहीं जानता कि मेरे मुतालिक क्या मामला किया जाएगा। हज़रत उम्मे आला कहती हैं कि इसके बाद मैंने किसी के पाक बाज होने की शहादत नहीं दी। गोया अगर आप ये हदीस देखें तो ये मदनी दौर की हदीस है। हिजरत के बाद जब मुहाजरीन आए थे मक्का से तो वो बिल्कुल खाली हाथ थे, मुफलिस थे। तो उनके दरमियान और अंसार, जो मक्का के अंसार थे, इन्होंने पहले खुले बाजुओं से मुहाजरीन को दावत दी थी कि मक्का में तुम्हें बहुत ही मारा पीटा सताया जा रहा है, तो तुम लोग मदीना आ जाओ। तो जब इन्होंने ऊपर इन्विटेशन दी तो वो हिजरत करके जब काफिले मक्का आए थे, तो फिर इन्होंने वो तारीखी मामला हुआ कि वो भाईचारा, मवाखात, ब्रदरहुड ऑफ मदीना, कि शायद ज़मीन और आसमान ने इतना ज़्यादा ईसार कभी ना पहले देखा होगा ना देखेगी। ज़मीन आसमान क़यामत तक घर बांटे गए थे, दरो दीवार, कारोबार, इन्होंने अपनी जायदादें बांट ली थी, अपने बाग बांट लिए थे, इतना ज़्यादा ईसार और इतनी सेक्रीफाइस हुई थी। और फिर किसको किसका भाई बनाना, ये कुरान अंदाजी के ज़रिए फ़ैसला किया गया था। तो रावी सहाबिया जो है वो बता रही कि हज़रत उस्मान बिन माजून को हमारा भाई करार दिया गया था, लेकिन वो फिर फौत हो गए। अब इनकी वफ़ात के बाद बता रही हैं कि हमने उनको क्या किया, उनको फ़ौरन ही गुसल देकर उनको कफन पहना दिया गया था। गोया मदीना में दफन और कफन में ताखीर नहीं की जाती थी, क्योंकि ये हदीस की तालीमात हैं। आगे भी जाकर बात होगी, आपने हज़रत अली रज़ी अल्लाह ताला अन्हु को फरमाया था, अली, तीन बातों में ताखीर ना करना, एक नमाज की अदायगी में जब उसका वक्त खड़ा हो जाए, मैयत के दफनाने में जब जनाजा तैयार हो जाए, और लड़की के निकाह में जब कुफ़ यानी बराबरी का रिश्ता मिल जाए। तो उन्होंने जल्दी से पहले गुसल किया और कफन दे दिया, और उन्हीं के कपड़ों में, तो गोया इस्तेमाल शुदा कपड़ों को कफन के लिए या पुराने इस्तेमाल शुदा कपड़ों को कफन के लिए इस्तेमाल किया जा सकता है, आपने इसे मना नहीं किया। अब जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए तो सहाबिया फरमाती हैं कि मैंने ना उनके लिए गवाही दी कि अल्लाह सुबहाना ताला ने इनको सरफराज कर दिया, यानी ये जन्नती हैं। उनके जन्नती होने की खुशखबरी का जब इन्होंने तस्करा किया तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसकी नफी कर दी, और फिर आपने खुद फरमाया कि मुझे नहीं पता कि मेरे साथ क्या मामला किया जाएगा। तो असूल इससे दो तीन बातें जो पता चल रही हैं, एक तो ये कि मैयत के पास जाया जा सकता है, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी बाकी भी कफन पहनाने, गुस्ल करने के बाद उनके सरहाने खड़े हैं, वहाँ मुकालमा हो रहा है, गुफ्तगु हो रही है, गोया मैयत के सरहाने खड़े हो सकते हैं, मैयत के पास जाया जा सकता है, मैयत के पास खड़े होकर मुकालमा भी हो सकता है, उसकी नेकियों का तस्करा करना भी हदीस की ताकीद है। आपने फरमाया ना कि जब तुम किसी की मैयत के मौके पर जाओ, जनाजे के मौके पर जाओ, तो उसकी भलाइयों और उसकी अच्छी बातों का तस्करा करो, क्योंकि फरिश्ते ये गवाहियां अल्लाह के हजूर पहुंचाते हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये भी साबित है। और फिर दूसरी बात ये, यहां पर मैं बताती चलूं कि मैयत के पास खड़े होना, उसके चेहरे को देखना, बोसा वगैरह लेना और छूना, सब चीजें हदीस और सुन्नत से साबित हैं।
ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا وصال ہوا تھا اور آپ فوت ہوئے تھے تو حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی پیشانی پر بوسہ دیا تھا۔ گویا یہ کیا جا سکتا ہے، خواتین ایک خاتون کی میت کو دیکھ سکتی ہیں اور ایک خاتون کی میت کے چہرے کو اس کے محرم مرد بھی دیکھ سکتے ہیں۔ ہمارے ہاں محرم مردوں کو، شوہر تک کو، بیٹوں تک کو اس کو چھونے اور اس کو دیکھنے سے محروم کر دیا جاتا ہے، اور خاص طور پر شوہروں کو تو کہہ دیا جاتا ہے کہ وفات کے بعد اس کا نکاح جو ہے وہ ٹوٹ گیا، وہ نکاح جو ہے وہ دنیا تک تھا اور اب اس کا نکاح نہیں، ابھی اس کے لیے نامحرم ہوگی، نہ اس کو دیکھنے دیا جاتا ہے، نہ اس کو پاس بیٹھنے دیا جاتا ہے، نہ بیٹوں کو، نہ ان کو چھونے نہیں دیا جاتا۔ اصل میں ہمارے معاشرے کی نا عجیب سے کچھ طریقے اور حیرت زدہ کرنے والے عمل ہیں کہ جب خواتین زندہ ہوتی ہیں اور حیات ہوتی ہیں تو تب محرم اور نامحرم کی نہ پہچان ہوتی ہے، نہ حساسیت ہوتی ہے، نہ چہرے ڈھانپے جاتے ہیں، نہ محرموں کیا کھلے معاشرے کے اندر کھلے چہرے اور بالوں کے ساتھ پھرنے والیاں جو ہیں وہ ایک خاتون کے فوت ہونے کے بارے میں اس کے چہرے کو نہ محرموں کے سامنے کیا محرم کے سامنے کھولنے کے بارے میں حساس ہو جاتی ہیں۔ عجیب سے ہمارے پیمانے جو چیزیں شریعت میں نہیں ہیں ان چیزوں کے اوپر ہم بحثیں اور مباحثے کرتے ہیں، اور جہاں پہ حیا ضروری ہے اور جس زندگی کے مرحلے میں حیا اور محرم اور نامحرم کی پہچان اور ان کے دائروں کے اندر فرق ضروری ہے اس کو ہم قائم نہیں رکھتے۔ شیطان اصل میں اسی لیے اہم سے غیر اہم کی طرف مائل کرتا ہے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں اس کی اکساہٹ اور اس کے وسوسوں سے بچائے۔ اور پھر یہاں پہ یہ بھی اصل بات جو جس کے لیے رکھی گئی ہے کتاب میں کہ کسی فوت ہونے والے میت کے حوالے سے اس کے جنتی یا جہنمی ہونے کے بارے میں کوئی کمنٹ نہیں کیا جا سکتا اور نہ کیا جانا چاہیے۔ خود سے خود کسی کی جنتی اور جہنمی ہونے کا فتویٰ دینے کا اختیار کسی کے پاس نہیں ہے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجھے تک نہیں پتا، تو لہٰذا یہ فتویٰ دینا کسی کے، یہ تو جائے گا ہی جنتی میں، یہ پکا جنتی ہے، یہ پکا جہنمی ہے، اس کے بارے میں کوئی تصور اور کوئی بات نہیں کرنی چاہیے، ہم اس کے بارے میں کوئی رائے دینے کا اختیار ہی نہیں رکھتے۔ یہ بندے اور بندے کے رب کا معاملہ ہے، وہ جانتا ہے کہ اس نے معاملہ کیا کرنا ہے۔ وہ حیات طیبہ کا واقعہ ہے نا کہ ایک شخص غزوے میں جہاد کی حالت میں شہید ہو گیا تو صحابہ کرام میں سے کچھ نے فرمایا کہ یہ تو جنتی ہے، آپ نے فرمایا کہ تمہیں کیسے معلوم ہے، اس پر تو بھی قرض واجب الادات، ایک تو قرض کی ادائیگی کی اہمیت پتہ چلتی ہے، اور دوسری بات یہ کہ شہید ہو جانے کے باوجود بھی کوئی یہ نہیں کہہ سکتا، تو لہٰذا اس چیز سے بھی اجتناب کرنا چاہیے۔ ہاں گمان کا تذکرہ کیا جا سکتا ہے، اس کی نیکیوں، اس کی خیر، اس کی بھلائی کا تذکرہ ضرور کرنا چاہیے، وہ گواہی کی شکل میں بھی جاتا ہے، اور پھر یہ امید رکھنی چاہیے کہ اللہ اس کو اپنی رحمت، امید بھی رکھنی چاہیے اور دعا بھی کرنی چاہیے اللہ اپنی رحمتوں سے ڈھانپ بھی لے، اور امید بھی کرنی چاہیے کہ اللہ ہمیں گمان ہے کہ انشاءاللہ اس کے ساتھ بہترین معاملہ ہوگا، لیکن حتمی طور پر کوئی رائے دینے سے اجتناب کرنا چاہیے۔ حدیث نمبر 637، حضرت جابر بن عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا میرے والد غزوہ احد میں شہید ہوئے تو میں بار بار ان کے چہرے سے پردہ ہٹاتا اور روتا تھا، لوگ مجھے سے منع کرتے تھے لیکن نبی صلی اللہ علیہ وسلم مجھے منع نہیں کرتے تھے۔ پھر میری پھوپھی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہا بھی رونے لگی تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تو رو یا نہ رو، فرشتے تو ان پر اپنے پروں کا سایہ کیے رہیں گے حتیٰ کہ تم نے انہیں اٹھا لیا۔ تو گویا یہاں پر دو تین باتیں جو پتہ چل رہی ہیں کہ ایک تو شہید ہونے والے کے لیے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بخششوں اور رحمت کی خوشخبری جو ہے وہ دی، اور پھر یہاں پر یہ کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اوپر فرمایا کہ مجھے خبر نہیں ہے، اور یہاں پر آپ ان کے جنتی ہونے کا اور رحمتوں کا تذکرہ کر رہے ہیں۔ اصل میں یہ خبر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو وحی کے ذریعے دے دی گئی تھی، اس لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہاں پر کمنٹ کرتے نظر آ رہے ہیں، ورنہ کسی کی رحمت کا شامل حال ہونا یا عذاب کا شامل حال ہونا یا جنتی ہونا یا جہنمی ہونا آپ صلی اللہ علیہ وسلم علم کے علم میں بھی نہیں ہوتا تھا، الا یہ کہ آپ کو وحی کے ذریعے خبر دے دی جاتی تھی۔ یہاں پر آپ نے وحی کی خبر کی بنیاد پر یہ بتایا۔ اور دوسری بات یہ کہ وہ چہرے سے پردہ ہٹا رہے ہیں تو پھر پتہ چل رہا ہے، میت کے سرحانے بیٹھ سکتے ہیں، میت کو چھو سکتے ہیں، میت کے چہرے سے پردہ اٹھا سکتے ہیں، میت کے پاس بیٹھ کے بات کر سکتے ہیں، اور پھر یہ کہ میت کہ کسی کے فوت ہو جانے کے بعد رونا جائز ہے، پرمیسیبل ہے، ہمارا دین فطرت ہے، ہماری جو فطری ریکوائرمنٹس ہیں اور جو فطری انسٹنکٹس ہیں ان کے خلاف ہمیں احکامات نہیں دیے جاتے۔ آپ بھی رو رہے ہیں، راوی بھی رونے کا تذکرہ کرتے ہیں، اپنی پھوپھی کے رونے کا بھی تذکرہ کرتے ہیں، لیکن جب وہ رونا حدود کے مطابق تھا جیسے آگے بات آ رہی ہے تو آپ نے منع نہیں فرمایا، نہ ہی آپ نے چہرے سے پردہ اٹھانے سے منع کیا، نہ ہی آپ نے ان کے رونے سے منع کیا۔ گویا یہ سب کچھ کیا ہے، یہ پرمیسیبل ہے، یہ حدیث تقریری ہے جو ہمیں یہاں سے پتا چل رہی۔ باب نمبر 4، جو شخص میت کے عزیزوں کو
میت کے عزیزوں کو اس کے مرنے کی خبر خود دے. حدیث نمبر 638. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے نجاشی کے فوت ہونے کی خبر سنائی جس دن وہ فوت ہو گئے. پھر آپ عیدگاہ تشریف لے گئے, صفیں درست کرنے کے بعد چار تکبیریں کہہ کر نماز جنازہ ادا کی. مدنی دور کی حدیث ہے, اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے نجاشی کی خبر جب سنی تو آپ نے اس کا اعلان بھی کیا اور غائبانہ نماز جنازہ بھی پڑھی. نجاشی کون تھا؟ مدینہ کے قریب ہی مکہ کے قریب ہی وہ جو عیسائی ریاست, جو حبشہ کا علاقہ تھا, اس کا عیسائی حکمران تھا. یہ وہی عیسائی حکمران تھا کہ جس کے لیے آپ نے مکی دور میں صحابہ کرام کو یہ مشورہ دیا تھا کہ میرا مشورہ ہے کہ تم حبشہ کی طرف ہجرت کر دو کیونکہ وہاں کا حکمران عادل ہے. اور اس عادل حکمران نے بڑے عدل کا معاملہ کیا تھا کہ جب حضرت جعفر بن ابو طالب کا وہ گروہ چلا گیا تھا اور پیچھے مشرکین نے اپنے لوگ بھیجے تھے ان کو نجاشی کو بھڑکانے کے لیے اور مشتعل کر کے ان کو واپس ان کے ہتھے دینے کے لیے, تو نجاشی کو جب انہوں نے کہا تھا کہ ہمارے دین کے مرتد کچھ لونڈے آ گئے ہیں اور یہ آپ کے دین میں بھی بگاڑ پیدا کریں گے, تو نجاشی نے عدل کا تقاضا کر کے کہا تھا کہ میں تمہاری بات تب تک نہیں سنوں گا جب تک میں ان کی بات بھی نہ سن لوں, یعنی دونوں پارٹیز کا بیان. تو حضرت جعفر بن ابو طالب نے پھر محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا تعارف کروایا تھا کہ کیسے ہمارا پہلے تھا کہ ہم بتوں کی عبادت کرتے تھے, برہنہ طواف کرتے تھے, اپنے بھائیوں کو قتل کرتے تھے, بیٹیوں کو زندہ درگور کرتے تھے, اور پھر اللہ نے ہم پر کرم کیا اور ہم میں نبی بھیجا اور پھر ہمیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم یہ تعلیمات دیتے. بہرحال انہوں نے کہا کہ تم حق پر ہو, تم چلے جاؤ. اگلے دن پھر مشرکین نے یہی سوال کیا تھا کہ اب ان سے یہ پوچھیں کہ آپ کے نبی حضرت عیسیٰ علیہ السلام اور ان کی والدہ کے بارے میں کیا کہتے ہیں. پھر جب بلائے گئے تھے تو انہوں نے سورہ مریم کی آیات سنائی تھی اور نجاشی نے, حدیث ہم پیچھے پڑھ چکے ہیں, نجاشی نے وہ تنکا اٹھا کر کہا تھا کہ خدا کی قسم حضرت عیسیٰ علیہ السلام نہ اسے کچھ زیادہ تھے نہ کم تھے. اور پھر وہ ایمان لے آئے تھے ساتویں سپارے کی پہلی آیت میں, اذا سمعوا, جب انہوں نے سنا حق کو تو پھر وہ ایمان لائے تھے. اور انہوں نے کہا تھا فاکتبنا مع الشاہدین, ہمیں گواہوں میں لکھ دے. نجاشی ایمان قبول کیا تھا لیکن وہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر نہیں ہوا تھا. اور اس کے ایمان قبول کرنے کا ایسے پتہ چلتا ہے کہ ساتویں سپارے کی آیات, ابتدائی آیات میں بھی اللہ نے اس بات کی گواہی دے دی. انہوں نے کہا ربنا اننا آمنا فاکتبنا مع الشاہدین, یہ بھی اس بات کا جواز ہے. اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی ان کی غائبانہ نماز جنازہ پڑھائی, تو لہٰذا یہ بھی اس بات کی تصدیق ہے کہ وہ مسلمان ہو گئے تھے. اور یہ بھی پتہ چل رہا ہے کہ نماز جو ہے وہ عیدگاہ میں بھی پڑھی جا سکتی ہے, کھلے میدان میں بھی پڑھی جا سکتی ہے, اور پھر تکبیریں جو ہیں وہ کتنی ہیں پتہ چل رہا ہے, اور پھر یہ کہ غائبانہ نماز جنازہ کا بھی تصور ہے, اور یہ بھی پتہ چل رہا ہے کہ موت کے بعد خبر دی جا سکتی ہے. موت کے بعد خبر دینے کے حوالے سے یہ یاد رکھیے گا کہ رشتہ داروں کو, وارثوں کو اور نیک بختوں کو, نیک لوگوں کو خبر دینا جو ہے وہ جائز ہے اور بلکہ ضروری بھی ہے, تاکہ وہ تعزیت بھی کریں, وہ گھر والوں کی آ کے دل جوئی بھی کریں, ان کو حوصلہ بھی دیں, ان کو تسلی بھی دیں, غسل کفن دفن میں ان کی مدد بھی کریں. تو اس لیے خبر دینا ضروری ہے. وہ حیات طیبہ میں واقعہ آتا ہے نا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمسایوں میں کوئی شخص فوت ہو گیا تو آپ نے حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا سے فرمایا کہ جاؤ ان کی دل جوئی کرو, ان کو ڈھارس دو, اور پھر آپ نے وہ میٹھا حلوہ قسم کا کہا کہ وہ بنا کے ان کو کھلاؤ بھی, کیونکہ یہ جسم کو طاقت دیتا ہے اور اپنے حواس کو مضبوط کرتا ہے. تو یہ خبر دی بھی جا سکتی ہے, اور جن کو خبر ملے پھر ان کو یہ رویہ بھی اپنانا ہے. لیکن خبر اگر بہرحال اس لیے دی جا رہی ہے کہ فخر کے لیے کہ زیادہ سے زیادہ لوگ جمع کیے جائیں اور دکھاوے کے لیے کیا جائے, اتنا بڑا جنازہ اور اتنی خدا کی خدائی, تو پھر یہ کیا ہو جاتا ہے, یہ عمل مکروہ ہو جاتا ہے. ریا اور دکھاوے کی تو نماز شرک ہے, ریا اور دکھاوے کا تو صدقہ شرک ہے. تو اگر خبریں صرف اس لیے دی جا رہی ہیں کہ دکھاوے کے لیے اور بڑے بننے کے لیے اور تفاخر کے لیے, تو پھر یہ خبر دینا مکروہ ہو جائے گا. اور بہرحال اگر خبر صرف اس لیے دی جا رہی ہے کہ آنے والے نوحہ کریں اور بہن کریں, تو پھر ایسی خبر دینا حرام ہو جائے گا, وہ منع ہو جائے گا. حدیث نمبر 639. حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جنگ موتا میں پہلے زید رضی اللہ تعالیٰ نے جھنڈا اٹھایا, وہ شہید ہو گئے. پھر جعفر رضی اللہ تعالیٰ نے جھنڈا اٹھایا, وہ بھی شہید ہو گئے. پھر عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ نے جھنڈا اٹھایا, وہ بھی شہید ہو گئے. اس وقت رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو جاری تھے. پھر خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ نے سالاری کے بغیر ہی جھنڈا اٹھا لیا تو ان کے ہاتھ پر فتح ہو گئی.
مدنی دور میں فتح مکہ کے بعد 8 ہجری میں مکہ فتح ہوا اور فتح مکہ کے بعد پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جوک در جوک دعوتی وفود بھیجنے شروع کر دیے. ان میں سے ایک وفد جو ہے وہ شرجیل بن عمر جو ہے وہ جو روم کا جو حکمران تھا اس کی طرف بصرہ کے رئیس کی طرف جو ہے وہ بھیجا گیا ایک دعوتی وفد. تو انہوں نے کیا کیا کہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے اس دعوتی وفد کا جو لیڈر تھا حضرت حارث بن زرار ان کو انہوں نے شہید کر دیا. اب یہ ایلچی یا امبیسڈر کا جو قتل کرنا تھا یہ کھلم کھلا رومیوں کی طرف سے ایک اعلان جنگ تھا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے لشکر کی تیاری کا حکم دے دیا. 3000 صحابہ اکرام کا لشکر تیار ہوا. آپ نے ڈسینڈنگ آرڈر آف کمانڈ بتایا اور آپ نے فرمایا کہ سب سے پہلے حضرت جعفر بن ابو طالب جو ہیں وہ سپہ سالار ہوں گے, وہ شہید ہو گئے تو حضرت زید بن حارث ہوں گے, پھر اگر وہ شہید ہو گئے تو حضرت عبداللہ بن رواحہ ہوں گے. کیونکہ پتہ تھا کہ اتنی بڑے لشکر کے ساتھ جنگ ہے یہ امکان تھا, لیکن یہ لوگ پھر بھی چلے گئے اور 3000 کے مقابلے میں موتا کے مقام پر رومیوں کا 100,000 کا لشکر آیا تھا. لیکن مسلمان اتنی جوان مردی اتنی شوق شہادت اور اتنی جرت کے ساتھ انہوں نے جنگ کی کہ مسلمانوں کے 3000 کے لشکر کو 100,000 کے لشکر کے اوپر غلبہ ہوا تھا. لیکن رومی اس وقت اگلے سال آنے کا تقاضا کر گئے تھے اور اگلے سال پھر غزوہ تبوک کا معاملہ رونما ہوا تھا جہاں 33,000 یا 30,000 مسلمانوں کے مقابلے میں 200,000 کا رومیوں کا لشکر آیا تھا, لیکن وہ مروب ہو کے بلا جنگ واپس لوٹ گئے تھے. آپ صلی اللہ علیہ وسلم مدینہ میں بیٹھ کر مسجد نبوی میں بیٹھ کر غزوہ جنگ موتا کی روداد بتا رہے تھے. اسے غزوہ نہیں کہتے کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم خود بھی موجود نہیں تھے. اور یہ روداد یہاں پر آرڈر کچھ اس حدیث میں فرق ہے, کچھ اور حدیث میں حضرت جعفر کا تذکرہ پہلے آتا ہے. آپ نے فرمایا کہ جعفر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دایاں ہاتھ جو ہے وہ کاٹ دیا گیا جس میں جھنڈا تھا, انہوں نے بائیں ہاتھ میں جھنڈا پکڑا, پھر بایاں ہاتھ کاٹ دیا گیا, پھر دونوں سٹمپس کے ساتھ جھنڈا جو ہے وہ پکڑا, پھر ان کو شہید کر دیا گیا. اور آپ نے فرمایا کہ مجھے خبر دی گئی ہے کہ ان دونوں کٹے ہوئے بازوؤں کے بدلے انہیں دو پر دے دیے گئے ہیں جس کے ساتھ اڑ کے وہ جنت میں داخل ہو گئے. آپ نے ان کو لقب دیا تھا جعفر تیار, پرندوں کی طرح اڑ کے جنت میں جانے والا, اور جعفر ذل جناحتین, دو پروں والا. اور پھر آپ نے حضرت زید بن حارث کی شہادت کی خبر دی, پھر حضرت عبداللہ بن رواحہ کی شہادت, پھر جب تینوں یہ جو کمانڈر ان چیفس آپ نے نامنیٹ کیے تھے یہ شہید ہو گئے, تو اس وقت تک 7 ہجری کے بعد حضرت 6 ہجری کے بعد حضرت خالد بن ولید نے اسلام قبول کیا تھا اور وہ بڑے ماہر سپہ سالار تھے. تو پھر صحابہ اکرام نے حضرت خالد بن ولید کو کہا کہ آپ سپہ سالاری کا منصب پہ خود ہی اپنے آپ کو اپوائنٹ کیا, اور پھر اس کے بعد مسلمانوں کو بہت زبردست فتح ہوئی. تو یہ وہ واقعہ, لیکن آپ دیکھیں کہ یہاں پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ان کی شہادت کی اور ان کی درجات کی بلندی کی خبر کس بنیاد پر دے رہے تھے, خود سے خود نہیں تھا. یہ کیا تھا, یہ آپ کو وحی کے ذریعے خبر بتائی جا رہی تھی اور روداد بتائی جا رہی تھی, تو گویا خود سے خود نہیں کہا جا سکتا. اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھوں سے آنسو بھی جاری تھے. اور پھر ہمیں حدیث سے پتہ چلتا ہے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم حضرت زید بن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے گھر تشریف لے گئے اور ان کی زوجہ کو خبر دینے کے لیے, گویا وفات کی اور شہادت کی خبر دینا بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے. گھر والوں سے تعزیت کرنا, ان کی دلجوئی کرنا, ان کے زخم پر مرہم رکھنا بھی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہے, اور یہ وہ کام ہے جو مجھے اور آپ کو کرنے ہیں. اور جب آپ وہاں تشریف لے گئے تو ان کی ننھی سی بچی جو ہے نا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ٹانگوں کے ساتھ لپٹ گئی تھی اور آپ آنکھوں سے آنسو جاری تھے, اور صحابہ کرام نے فرمایا تھا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ بھی روتے ہیں, تو آپ نے فرمایا تھا ہاں یہ ایک حبیب کے اپنے حبیب کے لیے آنسو ہیں. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے حبیب, اور زید بن حارث رضی اللہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حبیب. تو گویا وفات کے موقع پر آنسو بہانا جو ہے وہ فطری عمل ہے اور شریعت اس سے نہیں روکتی ہے, لیکن شریعت کے خلاف کام نہیں ہوگا. باب نمبر 5, اس شخص کی فضیلت جس کا کوئی بچہ مر جائے تو وہ ثواب کی امید سے صبر کرے. حدیث نمبر 640. حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے کہا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جس مسلمان کے 3 نابالغ بچے فوت ہو جائے تو اللہ تعالیٰ بچوں پر اپنی عنایت زیادہ ہونے کے باعث اسے جنت میں داخل فرما دے گا. اولاد کی ولادت کی وفات پر, نابالغ بچوں کی وفات پر صبر کی بنیاد پر اللہ والدین کا درجہ بلند کرتا ہے اور ان کے جنت میں داخلے کا ذریعہ بنا دیتا ہے. باب نمبر 6,
मैयत को ताक मर्तबा गुसल देना पसंदीदा है। हदीस नंबर 641 हज़रत उम्मे अतिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रवायत है कि उन्होंने फरमाया कि रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी साहिबजादी की वफ़ात के वक्त हमारे पास तशरीफ़ लाए। ये अक्सर रवायत में हज़रत ज़ैनब रज़ी अल्लाह ताला अन्हा की वफ़ात का मौका है और फरमाया कि इसे 3 मरतबा या 5 मरतबा या उससे ज़्यादा अगर ज़रूरत हो तो पानी और बेरी के पत्तों से गुसल दो और आखिरी मरतबा काफूर डाल दो या थोड़ा सा काफूर शामिल कर दो और फारिग होकर मुझे इत्तला देना। चुनाचे हमने फारिग होकर आपको इत्तला दी तो आपने हमें अपना तहबंद दिया और फरमाया इसे इनके बदन पर लपेट दो, यानी उसका तहबंद बना दो। इस हदीस में गोया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी बेटी के गुस्ले मैयत का तरीका खुद बताते हुए और इंस्ट्रक्ट करते हुए नजर आते हैं। ये सब्र की कैफियत है। सब्र का मतलब है ना कि तकलीफ में, परेशानी में अपने नफ्स को घबराहट से, एंजाइटी से, टेंशन से, पैनिक हो जाने से रोक के रखना और क्या करना, अल्लाह की इताअत और फरमा बरदारी में जमे रहना। ये है वो सब्र के उस वक़्त भी अल्लाह की फरमा बरदारी हो रही है और नफ्स जो है वो एंजाइटी और टेंशन और पैनिक में आकर वो रोने धोना करके ये काम छोड़े नहीं जा रहे। ये फराइज हैं और ये जिम्मेदारियां, इनको बहरहाल पूरे तहम्मुल और मामला फहमी और बुर्दबारी से अदा करना है और अहले खाना ने आसन तरीके से अदा करना है, क्योंकि रुखसत होने वाले का अब अगला सफर, रुखसत होने वाले, उस फौत होने वाले के इस जिंदगी का सफर खत्म हो गया है, उसका अगला सफर अदम जो इतना लंबा अबदी तवील सफर है उसका आगाज है, उसका पहला दिन है। उस पहले दिन को हमें सुन्नत के मुताबिक, अल्लाह की रजा के मुताबिक, अल्लाह के हदूद और अहकामात के मुताबिक करने की कोशिश करनी चाहिए। बच्चा जब दुनिया में हमारे घर में पहली दफा आता है ना, जिस दिन बच्चा पैदा होता है तो उसको कितना प्रोटोकॉल देते हैं और कितना उसको गुस्ल दे के कितनी देर पहले हम उसके कपड़े और लिबास तैयार करते हैं, पहले दिन ये पहनाएंगे वो पहनाएंगे और ऐसा एक एहतमाम होता है। तो ये उसके अगले सफर का पहला दिन है, इसको सुन्नतों के एहतमाम, इसको अल्लाह की हदूद और कयूद के मुताबिक करना जरूरी है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसलिए इंस्ट्रक्शंस देते हुए नजर आ रहे हैं और वैसे ये पता चल रहा है कि गुसल 3 दफाओं का, जो मैंने आपको बताया, पहले खालिस पानी से, फिर बेरी के पत्तों से जिसको अच्छी तरह बेरी में उबाल दिया जाएगा और वो हल्का सा नीम गर्म भी होगा और इसके साथ ही होता है कि उस जिस्म मैयत का जिस्म जो है वो साफ भी हो जाता है और फिर ये कि उसके जोड़ बंद जो है वो कुछ ढीले भी हो जाते हैं। और फिर 3री दफा काफूर मिला पानी जो है वो इसलिए कहा गया कि काफूर की वजह से एक तो जिस्म में खुशबू आ जाती है और गंदगी और बू वगैरह दूर हो जाती है, फिर जिस्म जो है वो साफ भी हो जाता है और जिस्म जो है वो फासिद कीड़ों कौड़ों से भी बच जाता है और फिर जिस्म जो है वो सख्त भी हो जाता है, खुश्क भी हो जाता है और जिस्म जो है ना उसकी वजह से उसके अंदर एक खुशबू भी आती है। और अगर काफूर मयसर ना हो तो फिर हमें पता चलता है कि कोई और खुशबू भी इस्तेमाल की जा सकती है, लेकिन काफूर में सिर्फ खुशबू नहीं है, मैंने आपको और बताया कि उसमें और भी बहुत से फवायद है। और काफूर वाला पानी डालने के बाद यू लेट द बॉडी स्टैंड एंड लेट द काफूर स्टे ऑन द बॉडी फॉर सम टाइम, एकदम से उसको ड्राई ऑफ नहीं कर देते हैं, वो फौरन ही जिस्म में जज़्ब हो जाता है। और वैसे ये कि 3 दफ़ा गुसल देना है और अगर 3 दफ़ा से लगे कि पाकी और तहारत हासिल नहीं हुई है, कई दफ़ा खून बहता है, कई दफ़ा कोई फजलात वगैरह वेस्ट एक्सक्रीटा फिर खारिज हो जाता है, तो फिर 5 दफ़ा करना ही नहीं, यानी कि इस ऑड नंबर ऑफ टाइमिंग्स है और 7 से ज़्यादा करना जो है उसको इसराफ कहा गया है। और बहरहाल ये भी पता चल रहा है कि किसी का इस्तेमाल करदा शुदा कपड़ा भी, पुराना कपड़ा भी इस्तेमाल किया जा सकता है, किसी नेकोकार से भी उसके लिबास का हिस्सा मांगा जा सकता है। और हज़रत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह ताला अन्हु के लिए पता चलता है कि उन्होंने अपने लिए ये खास वसीयत की थी कि अपने घर की एक पुरानी चादरों के हवाले से कहा था कि इनको मेरा कफन बना देना, क्योंकि आपने फरमाया कि नए कपड़े के हकदार जिंदा मुर्दों से ज़्यादा हैं, तो पुराना कपड़ा भी इस्तेमाल किया जा सकता है। बाब नंबर 7, मैयत के दाईं इतराफ से गुस्ल शुरू किया जाएगा। हदीस नंबर 642 हज़रत उम्मे अतिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से एक दूसरी रवायत में है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया दाईं इतराफ वुजू के मकामात से गुस्ल का, दाईं इतराफ और वुजू के मकामात से गुस्ल का आगाज करना। हज़रत उम्मे अतिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा फरमाती हैं कि हमने कंघी करके उनके बालों के 3 हिस्से कर दिए थे। कोई आपने इंस्ट्रक्शंस दी और वैसे भी हमने देखा था ना कि पीछे भी देखा था कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सारे कामों का आगाज दाईं तरफ से करते थे, मैयत को भी जब वुजू भी करवाया जाएगा तो राइट दायां पहले होगा और बायां बाद में होगा, इसी तरह गुस्ल में भी पहले दायां होगा और बायां जो है उसको बाद में किया जाएगा।
और यहाँ पे ये भी पता चल रहा है, जैसे मैंने भी आपको बताया कि मैयत के बाल खोलना, फिर मैयत के बालों को अच्छी तरह से धोना, और कैसे धोना, बालों के उंगलियों में खलाल करना, ताकि जैसे हम खुद अपना जनाबत का गुस्ल और पाकी का गुस्ल करते हैं खलाल करके, कि बालों की जड़ों में अच्छी तरह पानी दाखिल हो जाए, तो इसलिए मैयत को भी अच्छी तरह से बालों में खलाल किया जाता है, ताकि पानी बालों की जड़ों तक खाल में अच्छी तरह तरी जो है वो आ जाए और कोई बाल बराबर इलाका खुश ना रह जाए। तो बालों को खोलना, बालों को अच्छी तरह धोना, बालों को मलना, और फिर उसके बाद बालों की कंघी करना भी यहाँ से साबित है। अगर बाकायदा किसी कंघी या ब्रश वगैरह के साथ करना चाहते हैं तो वो मुस्तहब होगा, लेकिन अगर वो नहीं कर सकते या करना चाहते नहीं है या वक्त नहीं है या कोई ऐसा सेटअप नहीं है, तो फिर उसको बहरहाल उंगलियों से भी, अपने हाथों की उंगलियों वगैरह से भी उसको सीधा किया जा सकता है। और फिर बालों की तीन लटें बनाने का तसव्वुर भी है, और फिर सिर्फ लटें ना रखें तो उनको गूंदना, यानी उनको चोटी वगैरह भी तीन या दो की शक्ल में बनाई जा सकती है, लेकिन या तो सिर्फ लटें भी छोड़ी जा सकती हैं और या दो बनाई जा सकती हैं, अक्सर तीन बनाना साबित है, और इन लटों की जगह उनको गूंद के चोटी की शक्ल में बनाना भी हदीस से साबित है। लेकिन बहरहाल जो चीज़ साबित नहीं है, कुछ लोग कहते हैं कि वो लटें वगैरह या चोटी बना के उसको आगे कंधों पर सीने पर डाल दिया जाता है, ऐसी चीज हदीस से साबित नहीं है। वो तीन लटें बनाएं, यानी तीन पार्ट्स बनाएं, या तीन चोटियां बनाएं, उनको कंधे के पीछे बैक पर रख के सर के ऊपर सर बंद बांध देना, ये एक मैयत के कफन का एक लाजिम हिस्सा है। बाब नंबर 8, कफन के लिए सफेद कपड़ों का होना। हदीस नंबर 643, हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तीन सफ़ेद कपड़ों में कफन दिया गया था, जो यमनी सहूली रुई से बनी हुई थी, और इनमें ना तो कमीज थी ना अमामा था। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए तीन सफ़ेद कपड़ों का तस्करा है, और ये जो कपड़ा कहा जा रहा है इससे ये पता चलता है कि वो कॉटन का कपड़ा था, यमनी सहूली रुई का कपड़ा। मतलब क्या है कि वाइट कॉटन के तीन कपड़ों में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कफन दिया गया था। ये तो आपकी सुन्नत का अमल पता चल रहा है, और हदीस के अल्फाज हैं, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अपने मर्दों को और अपने मुर्दों को सफ़ेद लिबास पहनाओ और कफनाओ। तो गोया सफ़ेद कफन का होना एक नबी सल्लल्लाहु अलैहि, इसमें कोई और हल्का रंग वगैरह भी हो सकता है, लेकिन अगर वो सफ़ेद होगा तो वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत के ज़्यादा करीब होगा। और मर्दों के लिए तीन कपड़ों का तस्करा है, उसमें एक वो बाहर का गिलाफ या लिफाफे वाली चादर है, एक मर्दों के लिए तहबंद है, और एक मर्दों के लिए कुर्ता है। औरतों के लिए अक्सर की राय में पांच कपड़ों का तस्करा है, जिसमें दो इजाफी कपड़े ख्वातीन के लिए उनका सीना बंद और उनका सर बंद है। सीने बंद के बारे में कुछ लोगों के नज़दीक इख्तिलाफ है, लेकिन बहरहाल अक्सरियत की राय में औरतों के लिए पांच कपड़ों ही का तस्करा मिलता है। लेकिन ये याद रखिएगा कि ये सब कपड़े, जैसे एहराम का कपड़ा जो है वो बिल्कुल अनसिली सादी चादरें होती हैं, इसी तरह एहराम जो है यहाँ पे आ रहा है, ना तो कोई कमीज थी, यानी सिली हुई कमीज या सिले हुए पजामा का कोई तसव्वुर नहीं, और मर्दों को अमामा पहनाने या पगड़ी वगैरह पहनाने का भी कोई तसव्वुर नहीं। मर्दों का सर खुला रखे उसको बाहर वाले लिफाफे और गिलाफ के साथ उसको बंद किया जाता है, औरतों के सर पर अलबत्ता सर बंद का तसव्वुर, उनके उनके पर्दे के लिए इसका तस्करा मौजूद है। और कमीज का ना होने का मतलब यह कि नथिंग स्टिच्ड, कोई सिली हुई चीज का तसव्वुर नहीं है। कफन का कोई हिस्सा भी सिला हुआ नहीं होता है। आज हमारे यहाँ ये होता है कि गुसल देने वाली खवातीन फिर मशीनें मांगती हैं और पजामे सिए जाते हैं, ये चीजें हदीस और सुन्नत से साबित नहीं है। बाब नंबर 9, दो कपड़ों में कफन देना। हदीस नंबर 644, हज़रत इब्ने अब्बास रज़ी अल्लाहु ताला अन्हु से रवायत है कि उन्होंने फरमाया कि एक शख्स रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमराह मकामे अरफा में ठहरा हुआ था, अचानक अपनी सवारी से गिरा, यानी क्या है मैदान अरफात में हज की 9 तारीख, अपनी सवारी से गिरा जिससे उसकी गर्दन टूट गई। तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इसे पानी और बेरी के पत्तों से गुसल देकर दो कपड़ों में कफन दो, मगर हनूत एक खुशबू ना लगाना और ना उसके सर को ढांकना, क्योंकि ये कयामत के दिन लब्बैक कहता हुआ उठाया जाएगा। सुभान अल्लाह, ये एहराम वाले शख्स की वफात की कैफियत और मैदान हशर की हालत बताई जा रही है।
एक तो ये कि मैदान अरफा मदनी दौर है, मैदान अरफा 9 हिजरी योम अरफा के दिन एक शख्स जो है वो सवारी से गिरकर फौत हो जाता है, तो आपने उसके गुस्ल का तरीका बताया है कि उसको दो कपड़े, कौन से कपड़े होंगे, उसके वो उसकी जो एहराम की चादरें हैं वही उसका कफन बना दिया जाएगा, उसका सर भी नहीं ढांका जाएगा क्योंकि एहराम वाले का सर और पाँव दोनों खुले होते हैं, तो लिहाजा इसके लिए वही दो उसकी एहराम की चादरें ही उसका कफन बन जाएंगी। असल में आप देखिए दीन प्रैक्टिकली इतना है, वो शख्स जो अपने घर से गया हुआ है ना उसके रिश्तेदार है ना आयजा कार्य में, हो सकता है वहां पे अकेला कुछ लोगों के साथ है तो वहां पर शायद उसके लिए वो कफन की सहूलत ना हो, मोर ओवर ये कि वो एहराम की फजीलत इतनी है कि जो इस हाल में फौत हुआ है इसको किसी और कपड़े में क्या पहनाना है, इसको उस एहराम में रुखसत करो दुनिया से ताकि क्यामत के दिन इसी एहराम में जिसके जिस एहराम की मलबूस हालत में वो अल्लाह की मुलाकात के लिए वहां पर हाजिर था बस उसी कैफियत में हाजिर हो जाए। वो जो हदीस बताती है ना कि जैसे तुम फौत होगे तुम वैसे ही उठाए जाओगे, तो यही वो कैफियत, और वैसे भी हदीस में आता है ना कि जो एहराम वाला शख्स है वो क्यामत के दिन तलबिया पुकारते हुए उठेगा और जो शहीद है वो क्यामत के दिन इस हाल में उठेगा कि उसके जख्मों से खून रिस रहा होगा और उसमें खस्तूरी की खुशबू होगी। तो अल्लाह सुभाना ताला हम सबको ये सआदतें अता फरमा और अल्लाह हमें सआदत की और शहादत की मौत अता फरमा। अल्लाहुम्म इरज़ुक़ना शहादतन फी सबीलिक। बाब नंबर 10 मैयत के लिए कफन। हदीस नंबर 645 हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह तआला की रवायत है कि अब्दुल्ला बिन उबई मुनाफिक मर गया तो उसके बेटे ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर होकर अर्ज किया, गया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसके कफन के लिए अपनी कबीर सनायत फरमाइए। बाप के लिए ना, बेटा तो फिर बाप से मोहब्बत करता है, उसकी नमाज जनाजा पढ़िए और उनके लिए दुआए बख्शिश कीजिए। तो आपने कमी सनायत फरमा दी और कहा कि जब जनाजा तैयार हो जाए तो मुझे इत्तला देना, मैं उसकी नमाज जनाजा पढ़ूंगा। चुनाचे इसने आपको इत्तला दी, हज़रत उमर रजी अल्लाह ताला ने आपको जनाजा पढ़ने से रोक लिया और अर्ज किया क्या अल्लाह ताला ने मुनाफिकीन की नमाज जनाजा पढ़ने से आपको मना नहीं फरमाया था? आपने फरमाया मुझे दोनों बातों का इख्तियार दिया गया, इरशाद बारी ताला है कि तुम उनके लिए बख्शिश करो या ना करो दोनों बराबर है, अगर 70 बार भी उनके गुनाहों की माफी चाहोगे तब भी अल्लाह उन्हें हरगिज माफ नहीं करेगा। फिर आपने नमाज जनाजा पढ़ी, इस पर आयत नाजिल हुई कि अगर कोई मुनाफिक मर जाए तो उसकी नमाज जनाजा ना पढ़ो। गोया यहां पर अगर हम देख लें तो अब्दुल्ला बिन उबई की थोड़ी सी रुदाद में आपको बताऊं कि हालात कैसे थे और अब्दुल्ला बिन उबई की क्या एक्टिविटी थी और क्यों ये मुनाफिकत पर जमा था कि मदीना के अंदर पहले दो कबीले थे ना मुशरिक, हमें पता चलता है ये दोनों मुशरिक कबीले औस और खजरे जिनके दरमियान बहुत लंबी जंग जंगे बुआज थी, तो मदीना के अंदर कोई कॉमन डिसाइडेड सरबराह या कोई हुक्मरान नहीं था बिकॉज दोनों कबीलों के दरमियान बहुत बड़ी जंग का मामला था। अब जब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात मक्का से मदीना आहिस्ता आहिस्ता मुंतकिल हुई और ये भी इस्लाम के रंग में रंगे गए तो अल्लाह ने वो जो कुरान में आता है ना अल्लफा पैना कुलूब हम, इनके दिलों में उल्फत डाल दी और औस और खजरज की जंग खत्म हो गई और वह जंगे बुआस का खात्मा हो गया। अब जब औस और खजरज शीरो शकर हुए तो फिर फाइनली कंसेंसिस ऑफ ओपिनियन के साथ अब्दुल्ला बिन उबई को अपना मदीना का हुक्मरान बनाने का इरादा किया गया। अब्दुल्ला बिन उबई की ताज पोशी की रसूमात की तैयारी हो ही रही थी कि उन्हीं दिनों में नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हिज्रत करके मदीना तशरीफ ले आए, मदीना इस्लामी रियासत बन गई और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना के हाकिम बन गए और इस तरह अब्दुल्ला बिन उबई की हकूमत और उनकी जो ओहदे और इक्तदार के सारे ख्वाब थे ना उन पर पानी फिर गया, वो धरे के धरे रह गए। बस उसी दिन से वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सियासी ओपोनेंट और सियासी हरीफ बन गया। उसने ईमान तो सिर्फ इसलिए कबूल किया था, दुनिया की मोहब्बत रखने वाला था, उसका ख्याल था कलमा पढ़ूंगा तो दुनियावी फायदे मुझे हासिल होते रहेंगे इस्लामी रियासत पर, ये मुनाफिकों का सरदार बन गया था और इसने पूरी अपनी एक मुनाफिकाना लॉबी तैयार कर ली थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कत्ल की साजिश, नाऊज़ु बिल्लाह आपके खिलाफ गुस्ताखी और वो मुसलमानों को लड़ाना और फितने फसाद कराना, इसने बड़ी मनफी सरगर्मियां जो हैं वो की और यहूद की मुआवनत करना सारे मनफी काम जो है इसने किए और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सहाबा किराम को की निफाक के बारे में सूरा मुनाफिकून में खुल के इसका तस्करा भी आता है। लेकिन जब ये फौत हुआ बेटा
बेटा तो फिर बेटा ही होता है ना, बाप की फिक्र थी। उसने कहा कि शायद मैं रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का कुर्ता मिलेगा, आप बख्शिश की दुआ नमाज जनाजा में पढ़ाएंगे तो शायद मेरे बाप की बख्शिश हो जाए। उसने वालिद नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरख्वास्त की तो आपने वो जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कत्ल के दर पे था, जो आपकी इतनी दुश्मनी, इतनी अदावत, इतना ज्यादा बोगस और फसाद करने वाला, आपके माफ करने का अंदाज देखे, आपके दरगुजर करने का अंदाज, आपका गुस्सा पीने और आपके एहसान करने का अंदाज, कि आपने अपना कुर्ता दे दिया। अच्छा, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला ने रोका था कि आप कुर्ता क्यों दे रहे हैं, तो आपने फरमाया था कि उमर मुझे ना रोको। क्या वजह थी? वो जो मैंने आपको रुदात सुनाई थी ना कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचा हज़रत अब्बास रज़ी अल्लाह ताला बदर में जब कैदियों की शक्ल में आए थे और जख्मी थे और लहू लुहान थे और कपड़े फट गए हुए थे, तो कुर्ता मांगा तो इनके तवील कामत होने की वजह से, लंबे होने की वजह से किसी का कुर्ता पूरा नहीं आता था, तो अब्दुल्ला बिन उबई ने कुर्ता दिया था नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के, वो उस वक़्त अभी काफरों के साथ जंग करने वाले चचा को, जब उनके जिस्म पर कोई कुर्ता पूरा नहीं आता था। तो आपने फरमाया कि उमर, अब्दुल्ला बिन उबई ने मेरे चचा अब्बास को कुर्ता उस वक्त दिया था जब उनके जिस्म पर किसी का कुर्ता पूरा नहीं आता। ये एहसान किया था अपने पर नहीं, अपने चचा पर। आज अपने मौसनों का एहसान नहीं मानते लोग। लो एहसान किया तो इतनी कौन सी बात की है, हम पे कौन सा दैन किया है, और मैं भी तो उसका इतना करती हूँ। अव्वल तो एहसान को मानते ही नहीं, और अगर मान लें तो उसका जिक्र नहीं करते, और अगर जिक्र कर लें तो एहसान का बदला नहीं देते। ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुहसिन इंसानियत की सुन्नत है। खुद एहसान कर भी रहे हैं, एहसान जिता नहीं रहे, और अपने मोहसिनों के एहसान का एतराफ भी कर रहे हैं और उनका बदला भी दे रहे हैं। आपने कुर्ता भी दिया और आपने बख्शिश की दुआ के लिए भी। और फिर यहाँ पे एक और बात पता चल रही है कि अल्लाह ने क्या फरमाया है, मुनाफिकों का अंजाम देख लीजिए कि अल्लाह फरमा रहा है कि मुनाफिकों के लिए अगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम भी 70 दफा बख्शिश की दुआ करेंगे तो अल्लाह उनको माफ नहीं करेगा। ये निफाक है, और ये निफाक का अंजाम है, और ये वो सूरह निसा की आयत की तशरीह है कि अल्लाह ने फरमाया वलन तजिदा लहुम नसीरा, कि मुनाफिक कहाँ होंगे, जहन्नुम के सबसे निचले दर्जे में होंगे। इन्नल मुनाफिकीन फिद दरकिल असफली मिनन नार वलन तजिद लहुम नसीरा, इसमें कोई शक ही नहीं है कि मुनाफिक जहन्नुम के सबसे निचले दर्जे में होंगे और तुम उनके लिए कोई मददगार नहीं पाओगे। यही तो बात समझ में आ रही है, 70 दफा कहा जा रहा है अगर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बख्शिश की दुआ करेंगे तो अल्लाह कहते हैं मैं कबूल ही नहीं करूंगा। ये निफाक है, और ये निफाक की हकीकत, और ये मुनाफिकों का अंजाम है। اللهم طهر قلبي من النفاق وعملي من الرياء ولساني من القذب وعيني من الخيانة। अब फिर जब वाजे तौर पर आ गया कि मुनाफिक नमाज जनाजा ना पढ़ो, तो फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर ये आयत नाजिल कर दी गई। हदीस नंबर 646, हजरत जाबिर रजी अल्लाह तआला से रवायत है कि उन्होंने फरमाया कि अब्दुल्ला बिन उबई मुनाफिक की मैयत पर तशरीफ लाए, जब उसे कब्र में रख दिया गया था तो आपने उसे निकलवा कर किसी कदर लुआबे दहन उस पर डाला और उसे अपनी कमीज पहनाई। हदीस नंबर बाब नंबर 11, जब कफन सिर्फ इतना हो जो मैयत के सर या पाँव को छुपाए तो उससे सर को ढांप दिया जाए। हदीस नंबर 647, हज़रत ख़बाब रज़ी अल्लाह तआला से रवायत है कि उन्होंने फरमाया कि हम लोगों ने सिर्फ अल्लाह की रज़ा हासिल करने के लिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हमराह हिजरत की, तो हमारा सवाब अल्लाह के ज़िम्मे हो गया। हम में से कुछ लोगों ने तो मरने तक अपने बदले में कुछ ना खाया। उन्हीं लोगों में हज़रत मुसअब बिन उमैर थे, और हम में से कुछ ऐसे लोग भी थे जिनके लिए उनका फल पक गया और वो उसे उठा उठा कर खाते थे। हजरत मुसअब बिन उमैर गज़वाए उहद में शहीद हुए, उनके कफन के लिए कुछ ना मिला, बस एक चादर थी, अगर उससे उनका सर ढांकते थे तो पांव खुल जाते थे, पांव ढांपते थे तो सर नंगा हो जाता था। आखिरकार नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह कैफियत देकर क्या कहा, हमें हुक्म दिया कि उनका सर ढांप दो और पांव पर कुछ इसखर घास डाल दो। गज़वाए उहद के बाद हज़रत मुसअब बिन उमैर की शहादत और फिर उनके कफन की कैफियत और रुदाद सुनाई जा रही है। ये मक्का का शहजादा, बड़े मालदार घराने का चश्मो चिराग, अपनी माँ बाप के आँखों का तारा, राज दुलारा, बड़े नफीस खूबसूरत नौजवान, बाके बड़े खुश लिबास, बड़े खुश मिजाज, रेशम पहनते थे और मक्का का नहीं, इम्पोर्टेड रेशम पहनते थे, खुशबुएं इस्तेमाल करते थे, इम्पोर्टेड खुशबुएं इस्तेमाल करते थे। इनकी खुशबुएं जैसे कहते हैं ना, सिग्नेचर होती थी इनका, दूर से इतनी खुशबुएं कि दोस्त कहते थे मुसअब आ रहे।
इतने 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 ज़्यादा टेस्टफुल और इतने ज़्यादा शौक रखने वाले दुनियावी चीज़ों को और मोहब्बतें मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर जब इस्लाम उनके उन पर कबूल कर लिया, दायरा इस्लाम में दाखिल हो गए, तो बस दिलों की दुनिया बदल गई। धन की देवी को लात मार दी, धुतकार दिया इन सारी दुनिया की मोहब्बतों को। माँ ने बाप ने समझाया, लाड से प्यार से धमकी से खौफ से मार से पीट से निकाल दिया घर से। जिस्म के ऊपर एक पतला सा कंबल हुआ करता था और जिस्म पर कुछ भी नहीं होता था। फिर अल्लाह ने कैसी सादत दी। अल्लाह अल्लाह सब्र करने वालों के दर्जात तो बुलंद करता है, अल्लाह उनके दर्जात और बुलंद करके कदरदानी तो करता है, मदद भी करता है, कदरदानी भी करता है। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जब वो बैते उकबा सानिया में लोग आए थे ना मदीना से, उन्होंने मुबल्लिग मांगा था, तो आपने हज़रत मुसअब बिन उमैर को मुबल्लिग मदीना बनाकर भेजा था। और मदीना तो रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने से पहले कुरान सुनाने की सआदत मिली हज़रत मुसअब बिन उमैर को। मदीना में जुमा पढ़ाने की सआदत मिली हज़रत मुसअब बिन उमैर को। इतनी सादतें, इतनी कुर्बानियां, इतनी नेकियां, इतनी सरफरोशियां, इतनी हिजरतें, इतनी तबलीग और दावत के बावजूद भी मैदान उहद में मौजूद हैं। ये वो लोग हैं जो फस्ता बिकुल खैरात, कोई नेकी छोड़ ही नहीं रहे। शैतान के वसवसे इनका ऊपर असर नहीं करते थे। आज तो हम दो नेकियां करते हैं तो शैतान कहते हैं बड़ी नेकोकार हो गई है ना, कुरान पढ़ती है बस। और अब तो शायद शैतान ये भी कह रहे हैं अब तो हदीस भी पढ़ती है, अब तो बुखारी भी पढ़ ली है तूने, अब तो तू बड़ी नेक हो गई है, तो बाकी सर कोई नहीं, तुझे यादों की भी कोई जरूरत नहीं है, तुझे खबरगिरियों की भी कोई जरूरत नहीं है। मतलब ये देखे हर चीज कोई अमल छोड़ने की। अब पता है ना कि जिहाद बाबुल जिहाद है जन्नत में, मैं कोई दरवाजा छोड़ ही ना दूं, पता नहीं किसमें से पुकार मिल जाए, कौन सा अमल अल्लाह कबूल कर ले। मैदान उहद में शहीद हो गए थे, इनको अलम बरदार बनाया हुआ था, झंडा था इनके हाथ में, शहीद हो गए थे। और माली हालत इतनी कम थी कि फिर वो कफन भी नहीं मिला था, और कफन के बगैर ये हाल तक सर को ढांप रहे हैं, पाँव खुल रहे हैं, और पाँव खुलते हैं आपने कहा सर को ढांप दो पाँव को छोड़ दो, यानी ये भी कफन की कैफियत हो सकती है कसम परस्ती और माली तंगी की हालत में। हज़रत ख़बाब फरमाते हैं कि कुछ ने तो फल तोड़ लिए। हज़रत ख़बाब जो है इनको बहुत सताया मारा पीटा जाता था ना, और फिर जब मदीना चले गए थे, चूँकि तलवार साजी का इल्म हुनर था तो बहुत मालदार हो गए थे, उन्होंने कहा हम में से कुछ ने तो अपने मेवे खा लिए लेकिन कुछ रह गए, और रहने वालों में हज़रत मुसअब बिन उमैर हो गए। अल्लाहुम्मा अरज़ुक़ना शहादतन फ़ी सबीलिका, अल्लाह हमें भी गनी कर दे। अल्लाह दुनिया की मोहब्बतों से, दुनिया के माल की मोहब्बत से, इस तकासुर के शौक से, इस रिया इसराफ नमूद और नुमाइश के रवैयों से अल्लाह हमें साफ करके हमें गनी कर दे। अल्लाह हमारे दिलों से माल की मोहब्बत निकाल दे। अल्लाह हमें अपने हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत अता फरमा। कुरान पर अमल करने और हदीस पर अमल करने का ज़ौक और शौक और ज़र्फ़ अता फरमा। बाब नंबर 12, ज़बाने नबूवत में किसी किस्म के एतराज़ और इनकार के बगैर जिसने अपना कफन तैयार किया। हदीस नंबर 648, हज़रत सहल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है, उन्होंने फरमाया कि एक औरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए तैयार शुदा हाशियेदार चादर लाई। रावी ने कहा क्या तुम जानते हो कि वो बर्दा क्या चीज़ है? लोगों ने कहा बर्दा चादर को कहते हैं, तो उसने कहा हाँ। खैर, औरत ने कहा मैंने इसे अपने हाथ से तैयार किया है और आपको पहनाने के लिए लाई हूँ। चुनाचे उस वक्त आपको उसकी ज़रूरत भी थी, इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उसे कबूल भी कर लिया। फिर आप बाहर तशरीफ़ लाए तो वो चादर आपके आज़ार में यानी तहबंद में थी। एक शख्स ने उसकी तारीफ की और कहने लगा क्या ही उम्दा चादर है, ये मुझे अनायत कर दीजिए। लोगों ने उससे कहा तूने अच्छा नहीं किया, क्योंकि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इंतहाई ज़रूरत के पेश नज़र इसे पहना था, मगर तूने मांग ली। हालांकि तू जानता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसी का सवाल रद्द नहीं करते। उस शख्स ने कहा अल्लाह की कसम मैंने पहनने के लिए तो नहीं मांगी बल्कि इसलिए कि वो मेरा कफन हो। हज़रत सहल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं फिर इसी चादर से उस शख्स का कफन तैयार किया गया था। हाँ जी, मदनी दौर में एक सहाबिया ने अपने हाथ से बनाकर एक चादर, अपने हाथ से उसको बुना, उसको तैयार किया और फिर वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को दी। ये क्या है? ये उनका मोहब्बत है, ये उनकी अकीदत है, अदब एहतराम है, आपसे कुर्ब का शौक़ है। और फिर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका पता चल रहा है कि आपने तोहफे को कबूल भी कर लिया, तोहफा कबूल भी किया जाता है, आपने उसको इस्तेमाल भी कर लिया। और फिर जब दूसरे शख्स ने तारीफ़ की, गोया किसी के अच्छे और उम्दा लिबास की जायज़ और सही तारीफ़ भी की
जा सकती है। तब तारीफ में ना मुबालगा आराई और झूठ को पसंद नहीं किया जाता, लेकिन सही और हक सच तारीफ करना जो है वो जायज भी है और बसाओकात पसंदीदा भी है हौसला अफजाई के लिए। बसाओकात ना लोगों के दिलों में इतनी तंगी होती है कि वो असल चीज की भी तारीफ नहीं करते, सही चीज की भी तारीफ नहीं करते। किसी की असल और सही बात की, अच्छी चीज की तारीफ करना बसाओकात इनकरेज करना और हौसला अफजाई का भी जरिया बनता है। और ठीक चीज की तारीफ ना करना बसाओकात बदतरीन बुखल भी है और दिल की तंगी भी। अल्लाह हमें इस बुखल और दिल की तंगी से भी बचाए और अल्लाह हमें झूठी और आर्टिफिशियल और तसन्नु और मुलम्मा साजी वाली जो तारीफ है उससे भी बचाए। क्योंकि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी की मदह सराही करते हुए देखा तो आपने फरमाया तुमने तो गोया इसे कत्ल ही कर दिया। तो गोया जो झूठी तारीफ की जाती है किसी को चापलूसी के लिए, वो तसन्नो और बनावट वाली तारीफ भी पसंदीदा नहीं है। और उन्होंने जब चादर ही मांगी तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरीका तो है कि आप किसी सवाली को लौटाते नहीं थे, आपने चादर दे दी, हालांकि आपको ख्वाहिश और ज़रूरत भी थी, लेकिन फिर इससे उनका कफन बनाया गया। गोया किसी नेकोकार से उनका कपड़ा मांगा जा सकता है, किसी के इस्तेमाल शुदा कपड़े से कफन बनाया जा सकता है, अपनी ज़िंदगी में अपने कफन की तैयारी का एहतमाम किया जा सकता है। बाब नंबर 13, औरतों का जनाजे के हमरा जाना। हदीस हमरा जाना ममनू है। हदीस नंबर 649, हज़रत उम्मे अतिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रवायत है कि उन्होंने फरमाया हमें जनाजों के साथ जाने से मना कर दिया गया था, ताहम कोई ज़्यादा सख्ती भी नहीं थी। गोया यहाँ पर अगर आप देखें तो हज़रत उम्मे अतिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा पैमाना बता रही हैं कि ख़वातीन को जनाजों के साथ जाने पर मना किया गया था। इतनी सख्ती नहीं थी, यानी बहुत सख्ती से मना नहीं किया गया था, बट इट वॉज नॉट लाइट। सो ख़वातीन का जनाजों के साथ जाना इस हदीस की रूह से अक्सर आयमा की नज़र में मकरूह है। ख़वातीन को जनाजों के साथ जाने से सिर्फ इसलिए मना किया गया है कि ख़वातीन इमोशनली ज़्यादा लेबाइल होती हैं, कमज़ोर हैं आसाबी तौर पर। और आपने देखा होगा वफ़ात के मौके पर मर्द जो है वो बड़े मुतहम्मिल मिजाज होते हैं, सब्र में होते हैं, प्यारे से प्यारा रिश्ता जो है ना, आंखों से आंसू निकल भी रहे हों तो ज़बान से कुछ भी नहीं होता, नोहा फगा करना, गाल पीटना, बाल नोचना, ऊँचा ऊँचा रोना या गिरिया और जारी करना, ये ख़वातीन ही का तरीक़ाकार होता है और वही आपे से बाहर हो जाती हैं। और आपने बहुत दफा देखा होगा कि जब मैयत को उठाने के लिए मर्द आते हैं तो खवातीन कैसे आउट ऑफ कंट्रोल हो जाती हैं और कैसे ऊंचा ऊंचा रोती और बैन करती हैं। तो जो घर से मैयत की रवानगी पर उनका ये हाल है, क्या वो जनाजे के साथ जाएंगी और मैयत की तदफीन के मरलों को देखेंगी तो क्या वो जब्त कर सकेंगी? वो नहीं कर सकेंगी ना, जब्त अल्लाह जानता है। तो जो जानता है फितरतों को और बनाने वाला जानता है कि जब ये जब्त नहीं कर सकेगी और अल्लाह के हदूद की पाबंदी नहीं कर सकेगी तो उस चीज पर एक्सपोजर से ही मना कर दिया गया। बाब नंबर 14, औरत का अपने शोहर के अलावा किसी दूसरे पर सोग करना। हदीस नंबर 650, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जौजा मोहतरमा उम्मे हबीबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रवायत है कि उन्होंने फरमाया मैंने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को यह फरमाते हुए सुना कि जो औरत अल्लाह पर ईमान और यौम आखरत पर यकीन रखती हो उसके लिए यह जायज़ नहीं कि वो किसी मैयत पर 3 दिन से ज़्यादा सोग करे, लेकिन उसे अपने खामिद पर 4 माह 10 दिन तक सोग कर ना है। सोग पे बात हम पीछे कर चुके हैं। सोग का मतलब है कि वफात के बाद दुनियावी काम काज धंधों बिजनेसेस को छोड़कर, जेबो जीनत को छोड़ के दुनिया से जरा कट के अलग बैठना। इसका मकसद ये भी है कि उन 3 दिनों में विरासत के मामलात को, कर्ज के मामलात को, लेन देन के मामलात को सेटल किया जाएगा, आने जाने वालों के लिए ताजियत के लिए अवेलेबल होंगे, बख्शिश की दुआ होगी, घर वालों को एक असेंशियल उस गम के दुख में से हीलिंग पीरियड का एक टाइम दे दिया जाएगा। लेकिन आम दिनों में सोग 3 दिन से ज्यादा नहीं है। पीछे बात हो चुकी है 10वां जुमेरात हैं, 40वें बरसियां, इसका शरीयत में कोई तसव्वुर नहीं और सोग सिर्फ 3 दिन का है। और सोग के हवाले से हमें पता चलता है यहाँ पर हज़रत उम्मे हबीबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ही की अगर हम रवायत देखें तो उनको जब ये खुद कोट करती हैं तो इसके मुताबिक काम भी करती हुई नजर आती हैं। सिर्फ ये नहीं कि उन्होंने ये कोट कर दिया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये किया, फिर वो इसके मुताबिक खुद भी करती हुई नजर आती हैं। जो हदीस इनके इल्म में आ जाती थी ना, फिर वो इनके अमल में भी दाखिल हो जाती थी। अल्लाह हमें ऐसी अताअत की तौफीक अता फरमा। हज़रत उम्मे हबीबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा के वालिद अबू सुफियान की जब शाम में वफात की खबर मिली थी
तो तीसरे दिन हज़रत उम्मे हबीबा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का पता चलता है कि उन्होंने जर्द रंग की एक खुशबू मंगवाई थी और इस्तेमाल किया था, और फरमाया था कि मुझे इसकी हाजत तो नहीं थी, लेकिन मैं सिर्फ इसको इसलिए इस्तेमाल कर रही हूँ कि ताकि जाहिर हो जाए कि सोग 3 दिन के लिए। इसी तरह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जौजा मोहतरमा हज़रत ज़ैनब बिन्त जहश के भाई जब फौत हुए थे तो उन्होंने भी तीसरे दिन खुशबू रंग वाली इस्तेमाल की थी ताकि ये जाहिर हो जाए कि 3 दिन से ज्यादा सोग नहीं है। हज़रत उम्मे अतिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा इनके लड़का इनका फौत हुआ तो इन्होंने भी 3 दिन का सोग जो है किसी रंगदार खुशबू के जरिए इसका इजहार कर दिया। बाब नंबर 15 कब्रों की ज़ियारत करने का बयान। हदीस नंबर 651 हज़रत अनस बिन मालिक रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से रवायत है कि उन्होंने फरमाया कि एक दफ़ा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का एक औरत पर गुजर हुआ जो कब्र के पास बैठी रो रही थी। आपने उसे फरमाया अल्लाह से डर और सब्र कर। इस औरत ने आपको ना पहचाना और कहने लगी मुझसे अलग रहो क्योंकि तुम्हें मुझ जैसी मुसीबत नहीं पड़ी। जब उसे बताया गया ये तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थे तो वो माजरत के लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दरे दौलत पर हाजिर हुई। उसने आपके दरवाजे पर कोई दरबान ना देकर अर्ज किया मैंने आपको पहचाना नहीं था, यानी माफ कर दिया। आपने फरमाया सब्र तो शुरू सदमे के वक्त ही मोतबर होता है। गोया इस हदीस से ये साबित है कि खवातीन घरों से निकल सकती हैं, खवातीन कब्रिस्तान जा सकती हैं, खवातीन कब्रों पर बैठ सकती हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कब्रिस्तान में गई हुई कब्र पर बैठी हुई औरत को क्या फरमाया था? आपने ये नहीं फरमाया था कि कब्रिस्तान में क्यों बैठी हुई हो, आपने ये नहीं मना किया था कि कब्र पर क्यों बैठी हुई हो, लेकिन कब्र पर बैठ के जब वो नौहा कर रही थी, बैन कर रही थी, ऊंचा ऊंचा रो रही थी, तो आपने उस अमल से मना करके सब्र करने की ताकीद की थी। गोया खवातीन कब्रिस्तान जा सकती हैं, कब्रों पर जा सकती हैं, बशर्ते के कब्र के आदाब को मलहूज़े खातिर रखें। वफात के बाद नौहा करना, मैयत पर बैन करना, कब्रों के ऊपर नौहा करना, बैन करना, ऊंची आवाज में रोना, गैर शरई अल्फाज कहना या कब्रों के ऊपर शिर्क करना या इबादत करना या सजदे करना, इन तमाम चीज़ों से इज्तनाब के साथ और इन हदूद का एहतराम करके अगर कोई कब्रिस्तान जा सकता है तो मर्दों और औरतों दोनों के लिए इजाजत है। हयात तैयबा में बिल्कुल इब्तदाई मक्की दौर में आपने मर्दों को भी और औरतों को भी कब्रिस्तान और कब्रों पर जाने से मना किया था, और इसकी हिकमत महज ये थी कि उस दौर में चूंकि बुत परस्ती का बहुत तसव्वुर था तो इसलिए इम्कान था कि वहां पर कब्रों पर जाके बुत परस्ती और कब्र परस्ती का इम्कान होने का मामला था, तो इसलिए इब्तदाई दौर पर आपने मना किया। लेकिन बाद में आपने सही हदीस के अल्फाज हैं जिसके साथ वो पहले मना करने वाली हदीस गोया मनसूख हो गई। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया पहले मैंने तुम्हें कब्रों और कब्रिस्तान में जाने से रोका लेकिन अब चाहे तो जाओ और मौत को याद करो। तो लिहाजा कब्रिस्तान जाने की ममानियत नहीं है ख्वातीन को, बशर्ते के वो भी मर्दों की तरह जब्त नफ्स में रहें, सब्र करें और अल्लाह की हदूद और कयूद और कब्र और कब्रिस्तान के आदाब को मलहूज रखें और शिर्क से इज्तनाब और परहेज करें। लेकिन दोनों के जाने का मकसद, ज़ियारत कबूर का मकसद महज दोनों मर्दों और औरतों के लिए मौत को याद करना, फिक्र आखरत से भर के दिल को वापस पलटना और उनके लिए बख्शिश की दुआ करना। लेकिन सिर्फ बख्शिश की दुआ के लिए कब्र पर हाजिरी का भी तसव्वुर नहीं है क्योंकि अल्लाह शहरक से करीब है, वो हर जगह दुआएं सुनता है। अगर ये तसव्वुर हो कि सिर्फ वो बख्शिश की दुआ कब्र ही पर की जाएगी तो ये भी वो गलत तसव्वुर है जो शैतान ने बहुत से लोगों को दिलों में डाल रखा है ताकि फौज शुदगान बहुत से वारसों की दुआओं से महरूम हो जाएं। अल्लाह हमें हकीकतों को समझने और सही हदीस की तालीमात को अपनी जिंदगी में राइज करने की तौफीक अता फरमाए। बाब नंबर 16 इशाद नबी के मैयत के अकारिब के रोने से मैयत को अजाब होता है, ये उस वक्त जबकि रोना पीटना उसके खानदान का वतीरा यानी तरीका हो। हदीस नंबर 656 हज़रत उसामा बिन जैद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि उन्होंने फरमाया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की एक साहिबजादी ने आपके पास पैगाम भेजा कि मेरा लड़का हालत नज़ा में है, जल्दी तशरीफ लाइए। आपने इस सलाम के बाद कहला भेजा कि जो कुछ अल्लाह ने लिया है या अनायत किया है सब उसका है और हर चीज़
हर चीज़ के लिए उसके हाँ एक वक्त मुकर्रर है, इसलिए तुम्हें सवाब की उम्मीद पर सब्र करना चाहिए। साहिबजादी ने दोबारा पैगाम भेजा और कसम दिलाई कि आप ज़रूर तशरीफ़ लाइए। चुनाचे आप खड़े हो गए। आपके साथ हज़रत साद बिन उबादा, मुआज बिन जबल, उबई बिन काब, जैद बिन साबित और दीगर चंद अशख़ास थे। वहाँ पहुँचने पर बच्चे को उठा कर आपकी खिदमत में लाया गया। उस वक्त उसकी सांस उखड़ी हुई थी। रावी के ख्याल के मुताबिक सांस की आमद और रफ्त पुराने मशकीजे की तरह थी। ये देखकर आप ये दोनों आंखों से आंसू बहने लगे। हजरत साद रजी अल्लाह ताला ने अर्ज किया, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये रोना कैसा? आपने फरमाया, ये रहमत है जो अल्लाह ने अपने बंदों के दिलों में रखी है, और अल्लाह सिर्फ उन्हीं बंदों पर रहम करता है जो रहम दिल होते हैं। गोया रोना मैयत मैयत पर वफात के बाद रोना, या हालत नज़ा में मौत से पहले मरज़ुल मौत में मुब्तिला की तकलीफ़ को देखकर रोना, ये फितरी है और ये जायज़ है। ये नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है, और असल में ये दिल की नरमी की अलामत भी है, दिल की सख्ती की अलामत है आंखों का जामित होना। हदीस के अल्फाज है ना कि किसी की दिल की सख्ती की जो चार अलामतें हैं, उसमें से एक अलामत यह है कि आंखों का जामिद होना, कि बड़ी से बड़ी तकलीफ मुब्तिला हो जाती है, या बड़ी से बड़ी तकलीफ या कोई क्राइसिस या कोई सानहा या किसी को तकलीफ में देखने के बावजूद भी दिल इतना सख्त है कि आंसू बहते ही नहीं है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिल तो इतना नरम है कि आप हर मौके पर आंखों से आंसू जारी होते हुए नजर आते हैं। और यही आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, ये आंखों से जारी होना ये तो अल्लाह की रहमत है कि अल्लाह किसी को दिलों की नरमी अता फरमाए। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के अल्फाज है ना, बदबख्त है वो दिल जिसके दिल से रहम सल्ब कर लिया गया, यानी जिसका दिल ही नरम नहीं है, जिसके दिल में ही रहम नहीं है, वो तो बदकिस्मत है। जिसकी आंखें नहीं जारी होती उसका दिल सख्त है, और जिसका दिल सख्त है वो बदबख्त और बदकिस्मत है कि उसका दिल सख्त है। क्योंकि जिसका दिल सख्त है, जो बेरहम है, हदीस बताती है जो रहम नहीं करता उस पर रहम नहीं किया जाता, जो रहम करेगा उस पर रहम किया जाएगा। वो जो फरमाया गया ना, करो रहम मेहरबानी तो महले ज़मीन पर खुदा मेहरबान होगा अरशे बरी पर, तो रहम करने वालों पर रहम होता है, और रहम वही करते हैं जिनका दिल नरम होता है, और जिनका दिल नरम होता है उनकी आंखों से आंसू भी बहते हैं। तो गोया मौत के वक्त या किसी मरज़ुल मौत की हालत में देखने वाले शख्स को देखकर आंसुओं का बहाना फितरी अमल है, इससे मना नहीं किया गया और इससे नहीं रोका गया। अलबत्त नोहा करना, बैन करना जो है वो दुरुस्त नहीं है। हदीस नंबर 653, हज़रत अनस बिन मालिक रजी अल्लाह तआला से रवायत है कि उन्होंने फरमाया, हम रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की साहिबजादी के जनाजे में हाजिर थे। आप कब्र के पास बैठे हुए थे, मैंने देखा आपकी आंखों से आंसू रवा थे। फिर हमने फरमाया, क्या तुम में से कोई ऐसा शख्स है जिसने आज रात हम बिस्तरी ना की हो? हज़रत अबू तलहा ने अर्ज़ किया, मैं हूँ। तो रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, तुम ही इसे कब्र में उतारो। चुनाचे वो उसकी कब्र में उतर गए। गोया इन तमाम मरहलों में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वफात के मौके पर आंखों से आंसू जारी वाज़े तौर पर नजर आ रहे हैं। हदीस नंबर 654, हज़रत उमर रजी अल्लाह तआला से रवायत है कि उन्होंने फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मैयत को इस पर उसके आयज़ा के रोने की वजह से अजाब दिया जाता है। हज़रत उमर रजी अल्लाह तआला की वफात के बाद ये खबर आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा को मिली, तो उन्होंने फरमाया, अल्लाह उमर रजी अल्लाह तआला अन्हु पर रहम करे, अल्लाह की कसम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह नहीं फरमाया था कि मोमिन को उसके आयज़ा के रोने की वजह से अल्लाह तआला अजाब में मुब्तला करते हैं, बल्कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह फरमाया कि अल्लाह ताला काफिर पर उसके आयज़ा के इस रोने के बायस अजाब ज्यादा करता है। तुम्हारे लिए कुरान की ये आयत काफ़ी है। कौन सी आयत? वला ताज़िरु वाज़िरतन विज़रा उख़रा, कोई शख्स किसी दूसरे का बोझ नहीं उठाएगा। ये हदीस भी ऐसे आगे वाली यह हदीस पढ़ लीजिए तो फिर वजाहत की बात होती है। हदीस नंबर 655, हज़रत आयशा रजी अल्लाह तआला अन्हा से रवायत है कि उन्होंने फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक यहूदी औरत की कब्र पर से गुजरे जिस पर उसके घर वाले रो रहे थे। आपने फरमाया, ये तो इस पर गिरियाँ जारी कर रहे हैं और उससे अपनी कब्र में अजाब हो रहा है। तो गोया अजाब उस मैयत को दिया जाता है जिसके वारिस उसकी वसीयत की बुनियाद पर रोते हैं।
आप देखें कि अरबों के अंदर तो ये दस्तूर बहुत ज़्यादा था कि कुछ लोग अपनी वफात से पहले अपने वारसों और अपने पसमानदगान को वसीयतें कर देते थे कि हमारे बाद, हमारे मरने के बाद हमारी इज्जत, हमारी सरबुलंदी, और ये जाहिर करने के लिए कि हम कितने कितने लोगों को मोहब्बत थी हमसे, और हम कितने दिल पसंद थे, और हम कितने जो है वो फेवरेट थे लोगों के, और हमारी कितनी शोहरत और नामवरी थी। तो ये साबित करने के लिए तुम लोग रोना और नोहा करना, तो ये वसीयतें करते थे। आज भी बस औकात ये लोग वसीयतें करते हैं इस किस्म की गैर शरई। तो जब किसी फौत होने वाले ने अपने कराबत दारों को या वारसों को नोहा या बैन करने की वसीयत की होती है, तो फिर जब उसके कराबत दार नोहा और बैन करते हैं, तो उसका गुनाह फिर वसीयत करने वाली मैयत को जाता है। लेकिन अगर इसके बरखिलाफ किसी शख्स ने इन तमाम चीज़ों से, इन बिदात से और इन गैर शरई रसूमात से इज्तनाब और परहेज की वसीयत की हो और उसके बाद कराबतदार उसका इर्तिकाब करें, तो फिर उसका गुनाह फौत होने वाले को नहीं जाता। हमारे लिए इसमें बहुत बड़ा आई ओपनर और बहुत बड़ा मैसेज है कि अपनी औलादों को ये वसीयतें किया करें, अपनी औलादों को बताया करें कि मेरे फौत होने के बाद जो है वो कुल और 40वें और ये जुमेरातें ना करना, मेरी कबर पक्की ना करना, मेरी कबर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कबर की तरह रखना, उस पर चादरें ना डालना, उसके ऊपर अगरबत्तियाँ ना जलाना, उस पर फूलों की चादरें ना डालना, मैयत के ऊपर वो चारों कुल की चादर या कबर के ऊपर चारों कुलों की चादर ना डालना, नोहा ना करना, गुठलियां ना पढ़ना, ये सब कुछ पहले बता दिया करें, ताकि अगर खुदा ना खास्ता कहीं ये बिदात या गैर शरई रसूमात हुई, तो वो जाने वाला तो उससे बरी जिम्मा हो। और इंशाल्लाह ऐसी वसीयतें होंगी तो इंशाल्लाह ताला अगली नस्लें और वारिस जो हैं वो इससे इज्तनाब भी करेंगे और बिदतें ख़त्म भी होंगी। मेरी वो एक आर्टिकल है जिसमें मैंने एक मुसलमान माँ की वसीयत अपनी औलाद के नाम लिखी है, उसमें और भी बहुत सी वसीयतें हैं, लेकिन उसमें इन तमाम जो हमारे माशरे की रसूमात हैं इनकी नफ़ी की वसीयत भी मौजूद है। और ये वो वसीयतें जो हमें अपनी औलादों को करनी चाहिए। अगर आप इंटरेस्टेड हैं तो इंतज़ामिया को कहिएगा, इंशाल्लाह वो आर्टिकल आपको PDF की शक्ल में व्हाट्सएप के ग्रुप्स में भी पहुँचा दिया जाएगा, ताकि हमें पता चले कि हमें अपने अगलों को क्या वसीयतें करनी है और नसीहतें क्या करनी है। और वैसे हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की नसीहत अपनी औलादों को, वसा बिहा इब्राहिम बनी ही व याकूब, आपने हजरत बेटे हजरत इसहाक और हजरत याकूब अलैहिस्सलाम को वो वसीयत की थी, इन्नल्लाह अस्तफा लकुमुद्दीन फला तमूतुन्ना इल्ला व अंतुम मुस्लिमून, ए बेटे ए पोते, अल्लाह ने तुम्हारे लिए इस्लाम ही को पसंद किया है, तुम मरते दम तक इस्लाम ही पर जमे रहना। अल्लाह हमें ऐसी वसीयतें, शरीयत के अहकामात की अताअत की वसीयतें, अल्लाह हमें बिदात से बचने की वसीयतें, और अल्लाह हमें सिर्फ रसूमात की अंधी पैरवी से बचने की वसीयतें करने की तौफीक अता फरमाए। बाब नंबर 17, मैयत पर नोहा करना मकरूह है। हदीस नंबर 656, हज़रत मुग़ैरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हु से रवायत है कि उन्होंने कहा, मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ये फरमाते हुए सुना कि मुझ पर झूठ बांधना लोगों पर झूठ बांधने की तरह नहीं है, बल्कि जो शख्स मुझ पर दानिस्ता झूठ बांधता है उसे अपना ठिकाना दोजख में तलाश करना चाहिए। मैंने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से ये भी सुना कि आप फरमाते थे कि जिस शख्स पर नोहा किया जाता है उसे उसके नोहा की वजह से अजाब दिया जाता है। उम्मीद है कि अब आपको समझ आएगी कि किस नोहा करने वाले को किसका अजाब मुंतकिल होता है। बाब नंबर 18, जो शख्स मैयत के वक्त अपने रुखसार को पीटे वो हम में से नहीं है। हदीस नंबर 657, हज़रत अब्दुल्ला बिन मसूद रज़ी अल्लाह तआला से रवायत है कि उन्होंने फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स अपने रुखसारों को पीटेगा गरेबान फाड़ कर और अहदे जाहिलियत की तरह चीख चिल्ला कर मातम करेगा, वो हम में से नहीं है। गोया उम्मत से खारिज होने का मामला है। नोहा करना, बैन करना, गरेबान पीटना, बाल नोचना, गालों को पीटना, ये सब क्या है? ये तो वैसे ही बेसब्री की अलामतें, ये तो वैसे किसी नॉर्मल तकलीफ पर भी इसका कोई तसव्वुर नहीं है ना। मोमिनों की सिफत की साबिरों का रवैया क्या है? वलजीना इज़ा स्वाबत मुसीबत कौलु इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन, सब्र है ना, और सब्र कैसे? सब्र उन जमील होने, तकलीफ के आते ही सब्र करना, ये नहीं कि शुरू में सारा रोना धोना। वही तो आपने अभी पिछली हदीस में भी बताया कि बाद में तो सब्र आ ही जाता है, वो सब्र तो अल्लाह के हाँ इतना कदर काबिले कदर नहीं है। तो लिहाजा मौत और मैयत के सरहाने भी और वफात की खबर पर भी ये नोहा करना, हदीस के अल्फाज है ना कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि वो औरत जो नोहा करेगी कयामत के दिन उसको खुजली का कुर्ता पहनाया जाएगा।
और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब खवातीन से बैत लेते थे, बैत लेने का तरीका तो मौजूद था लेकिन हाथों पर हाथ रख के नहीं, आप कभी हाथ के इशारे से लेते थे, कभी चादर के किनारे थाम कर लेते थे, कभी धागे को थाम कर लेते थे, कभी बर्तन के पानी के बर्तन में हाथ लेकर करते थे। तो किसी तरह भी आप जब इनडायरेक्टली बैत लेते थे तो उन बातों में से एक बैत ये भी होती थी कि वो नौहा नहीं करेंगी। वो हयात तैयबा का वाक्य आता है ना कि एक खातून से आप ये बैत ले रहे थे कि तुम नौहा नहीं करोगी, तो जब आप इस बैत पर पहुंचे, बाकी बैत पर वो इकरार करती जा रही थी और उसने हाथ पीछे नहीं किया, जब आप इन अल्फाज पर पहुंचे कि तुम नौहा और बैन नहीं करोगी तो उसने अपना हाथ पीछे कर लिया और उसने कहा कि मैं तो भी बैत नहीं करूंगी और फिर वो चली गई। कुछ दिनों के बाद वो वापस पलटी और फिर उसने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरख्वास्त की कि मुझसे बैत ले। तो सहाबा ने अर्ज किया कि अभी पिछले दिनों तू बैत ले रही थी और करती करती चली गई, अब वापस क्यों आई? तो उसने कहा कि मैं जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह फरमाया था ना कि तुम नौहा नहीं करोगी तो मुझे याद आ गया कि मेरे हमसायों में वफात हुई है और उन्होंने मेरी किसी रिश्तेदार की वफात पर नौहा किया था, तो उनका नौहा और बैन करना मुझ पर अभी उधार और कर्ज था। तो मैंने कहा कि अगर मैंने एक दफा बैत कर ली तो फिर तो मैं ये कर नहीं सकूंगी, तो मैंने कहा मैं उनका उधार और कर्ज अदा कर लूं और फिर उसके बाद बैत कर। ये वो थी जो दायरा इस्लाम में दाखिल होती थी ना और बैत करती थी तो कॉन्शियसली शऊरी तौर पर करती थी। हम नमाज से बैठ के इया का नाबुदू भी कह देते हैं, इया का नस्ताइन भी कह देते हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह भी कह देते हैं, बार बार हाँ ला इलाहा इल्लल्लाह को अफजल जिक्र समझ के इसकी तस्बीह भी कितनी हजारों की पढ़ लेते हैं, अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाह के वादे भी करते हैं, लेकिन यह कि ये शऊरी वादे नहीं होते। वो शऊरी तौर पर वादा करती थी और शऊरी तौर पर दायरा इस्लाम में दाखिल होती थी। अल्लाह हमें ऐसा शऊरी इस्लाम अता फरमा दे। बाब नंबर 19, साद बिन खौला रजी अल्लाह ताला पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का तरस खाना। हदीस नंबर 658, हज़रत साद बिन अबी वक़ास रज़ी अल्लाह तआला से रवायत है कि उन्होंने फरमाया कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हज्जतुल विदा के साल जबकि मैं एक संगीन मर्ज में मुब्तिला था मेरी अयादत के लिए तशरीफ़ लाए। मैंने अर्ज़ किया मेरी बीमारी की इंतहाई शिद्दत को तो आप देख ही रहे हैं, मैं मालदार आदमी हूँ मगर एक बेटी के सिवा मेरा कोई वारिस नहीं है, क्या मैं अपने माल से दो तिहाई खैरात कर सकता हूँ? आपने फरमाया नहीं। मैंने अर्ज़ किया क्या मैं अपना आधा माल दे सकता हूँ? आपने फरमाया नहीं। फिर मैंने अर्ज किया क्या एक तिहाई खैरात कर दूं? आपने फरमाया एक तिहाई का मुजायका नहीं है अगरचे एक तिहाई भी बहुत है। अपने वरसा को मालदार छोड़ना तुम्हारे लिए इससे बेहतर है कि तुम उन्हें फकीर छोड़ दो और वो लोगों के सामने हाथ फैलाते फिरें। तुम अल्लाह की खुशनुदी के लिए जो कुछ सर्व करोगे उसका अजर तुम्हें ज़रूर मिलेगा, हत्ता कि जो नवाला अपनी मुंह की अपनी बीवी के मुंह में भी दोगे उसका भी तुम्हें सवाब मिलेगा। मदनी दौर में ये हजतुल विदा के बाद का तकरीबन वाक्या है और हजरत साद बिन अबी वकास जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के बड़े ही जलीलुल कदर साथी हैं, ये वो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सहाबी हैं कि जब इन्होंने ना अपना जिस्म रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हिफाजत के सामने गज़वाए उहुद में ऐसे जैसे ढाल बना के पेश कर दिया था ना, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इनसे खुश होकर फरमाया था या साद फिदा का अबी व उम्मी, ऐ साद तुझ पर तो मेरे माँ बाप कुर्बान हो। तो ये हजरत साद बिन अबी वकास हैं जो रवायत फरमा रहे हैं, कहते मैं बीमार था तो अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आदत के लिए तशरीफ़ लाए। ये बात मैं आपको ना बहुत दफ़ा बताती हूँ कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ना कौल और फेल में कई तजाद नजर ही नहीं आता। आप सिर्फ उम्मत को अयादत और तीमारदारी का अजर नहीं बता रहे हैं कि जब मोमिन मोमिन की आदत के लिए जाता है तो उसके गुनाह उसके उठने से पहले बख्श दिए जाते हैं, या मोमिन जब मोमिन की आदत के लिए जाता है सुबह जाता है तो शाम तक 70,000 फरिश्ते बख्शिश की दुआ करते हैं, और शाम को जाता है तो अगले दिन सुबह तक 70,000 फरिश्ते बख्शिश की दुआ करते हैं। ये सिर्फ ताकीद हमसायों के हकूक में मोमिन के हकूक पर बताई गई है, ये सिर्फ ताकीद नहीं है, सिर्फ इसकी फजीलतें नहीं बताई गई बल्कि खुद करते हुए नजर आ रहे हैं। हम बारहा ये वाकयात देखते हैं कि आप कैसे सहाबा इकराम की आदतें करते नजर आते हैं। कितना वक्त है, कितनी बरकत है, कितनी खबरगीरी है। अल्लाह हमारे भी औकात में इतनी बरकतें अता फरमा दे और हमें भी दिल की इतनी नरमी और खबरगीरी की तौफीक ही अता फरमा दे। अब जब वो तशरीफ़ ले गए तो ज़ाहिर है सहाबा इकराम को तो हदूदुल्लाह की फ़िक्र थी, अल्लाह के अकामात की फ़िक्र थी, बड़े मालदार हैं तो उन्होंने कहा कि मेरी एक ही बेटी है तो अब मैं क्या करूँ, अपनी ज़िंदगी में ना मैं दो तिहाई की वसीयत कर दूँ। आपने उसको घटाते घटाते 1/3 तक कहा इजाज़त दी और आपने इस हदीस की रूह से हमें पता चलता है कि आपने चौथाई माल को पसंद किया। गोया वसीयत का तसव्वुर इस हदीस से पता चल रहा है। वसीयत
वो जो एक शख्स फौत होने पर जिसको अपने माल के बारे में डिस्क्रिशन से इख्तियार है वो एक तिहाई माल पर है। कुरान की आयत की तफसीर की रूह से हमें एक तिहाई माल पर एक शख्स को इख्तियार है कि वो अपने माल पर वसीयत कर सकता है, और बुखारी की इस हदीस की रूह से चौथाई माल को पसंद किया गया। वसीयत के हवाले से वो हदीस के अल्फाज है ना कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि जो शख्स अपने माल पर वसीयत करना चाहता है उसे चाहिए कि 3 दिन 3 रात इस हाथ में ना गुजरे कि वो वसीयत उसके पास लिखी हुई मौजूद हो। पुट इट डाउन, राइट इट डाउन। माल बहुत बड़ा फितना है। बहुत दफा होता है कि हम अपने मालों पे जबानी वसीयतें कर रहे होते हैं और फिर किसी को कुछ कह देते हैं। खवातीन का तो बहुत ही बड़ा सा मसला होता है ना कि खातून जो है वो बहन को कह देती है वो जो मेरा रूबीज का सेट है ना वो मेरी बड़ी बेटी को दे देना, वो जो गार्नेट्स वाला है वो मेरी छोटी बहू को दे देना, वो डायमंड वाला उसको दे देना, और फिर 4 दिनों के बाद भूल के मियाँ को कुछ और कह रही होती है, और फिर बाद में क्या होता है, एक तनाज़ा और झगड़ा। अब वो डायमंड के सेट के जो हिस्सेदार आ जाते हैं वो कहते हैं हमें कहा था, वो कहते हैं हमें। तो पुट इट डाउन, राइट इट डाउन, और इसमें ताखीर ना करो। तुम्हें नहीं पता तुम्हें मौत और अजल मोहलत दे भी के ना दे। अब फिर हदीस के अल्फाज वसीयत के हवाले से वो भी हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि किसी वारिस के हक में वसीयत नहीं। अल्लाह सुबहाना ताला ने, तिरमिज़ी की हदीस है कि अल्लाह सुबहाना ताला ने जायज़ हकदारों के हिस्से मुकर्रर कर दिए हैं, किसी वारिस के हक में वसीयत नहीं है। ये वो चीज़ है जो बस औकात ना लोगों को समझ ही नहीं आती कि इसका क्या कॉन्सेप्ट है। अल्लाह ने वालदेन के, औलाद के, अजवाज के जो तरके और फ्रैक्शन है वो फिक्स कर दिए हैं। अब उसके दैट, बियॉन्ड दैट एंड अबव दैट और ऑन टॉप ऑफ दैट आप उसको एक्स्ट्रा देना, ये शरीयत ने इजाजत दी थी। अल्लाह ने हक मुकर्रर कर दिया, तुम इसके ज्यादा खैर खाओ, ये तुम्हारा ज्यादा लाडला है। इसकी वजह से ना एक तरफदारी का इम्कान हो जाता है। होता कई दफ़ा हमारे घरों में भी ये मामला होता है ना कि एक बच्ची मुतल्लिका है या बेवा है, एक बच्चा माजूर है या माली तौर पर कमज़ोर और डिप्राइव्ड है, तो वालदेन के दिल में ख्वाहिश आती है बस ये कमज़ोर बेटी को या ज़रूरतमंद बेटे को ज़्यादा दे दें और इसको एक्स्ट्रा वसीयत कर दें। याद रखिएगा, इससे शायद उस महरूम को और उस कमज़ोर को माल या जायदाद तो थोड़ी सी मिल जाती है, लेकिन इस नाइंसाफी की वजह से और वालदेन की इस डिस्पैरिटी की वजह से वो अपने बहन भाइयों की मोहब्बत से महरूम हो जाते हैं। वो जो जुमले आते हैं ना, ले गई ना ज्यादा अम्मा की लाडली, हर वक्त अब्बा के आगे पीछे फिरती थी, ले गया ना एक्स्ट्रा हिस्सा, तो वो जो आपस में एक हसद की दराड़ है, वो शख्स जिसके माँ बाप पहले रुखसत हो गए हैं, वो अगर बहन भाइयों की मोहब्बत से महरूम हो गया, उनकी उल्फत और उनकी मुआवनत से महरूम हो गया, तो वो चंद टके और चंद ढेले उसको वो फायदा नहीं देंगे। हमारे दीन के अहकामात में वो हिकमतें जो हमें समझ में नहीं आती। इसलिए वारिस के हक में वसीयत जो है उसको मना किया गया, और ये वसीयत का तसव्वुर महज इसलिए दिया और समझाया गया है कि वो माल उस शख्स ने कमाया था, अल्लाह ने बेसिक मोटे मोटे जिम्मेदारियां जो हैं वो फर्ज कर दी हैं, वो इजाजत और छूट दे दी है, बट हर एक के गिर्द उन रिश्तों के बियॉन्ड, उन 3 रिश्तों के बियॉन्ड, वालदैन, अजवाज और औलाद के बियॉन्ड कोई और जरूरतमंद होगी। किसी की पुप्पी है, किसी का भांजा है, किसी का भतीजा है, किसी का गरीब भाई है, तो उनके लिए वसीयत का इख्तियार और मामला कर दिया गया। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नहीं, सारे का सारा वसीयत ना कर दो, अपने वारिसों के लिए छोड़ दो ताकि कहीं वो मुफलिस और फकीर ना हो जाए। देखा आप दीन में कितना इत्तदाल है और कितना बैलेंस का तरीका और कितना हकूक उल इबाद की अहमियत है और कितना अदल का तरीका कार है। और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने यह भी फरमाया कि एक लुकमा जो शोहर अपनी बीवी के मुंह में डालता है वो भी उसके लिए बहुत बेहतरीन अजर है। हदीस के अल्फाज यहाँ पे अगर आप ज़ेहन नशीन करें, फरमाया गया कि एक दिरहम वो है जो तुम अपनी ज़ात पर खर्च करते हो, एक दिरहम वो है जो तुम अपने अपने अहले खाना और अजवाज पर खर्च करते हो, एक वो है जो तुम अपने गुलाम पर खर्च करते हो, एक वो है जिसका तुम सदका करते हो, तुम्हारा बेहतरीन दिरहम वो है जो तुम अपने आप और अपने अहले खाना पर खर्च करते हो। फिर आपने फरमाया कि वो लुकमा जो तुम बीवी के मुंह में डालते हो वो तुम्हारे लिए सदका है, जो तोहफा तुम अपनी बीवी को देते हो वो तुम्हारे लिए सदका है। यानी अजवाज, बीवी का नान नफका अगर अल्लाह की रजा की नियत से और अल्लाह की अताअत की नियत से किया जा रहा है तो वो भी इबादत और सदके का जरिया बनता है। हज़रत साद फरमाते हैं कि मैंने अर्ज़ किया या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या मैं बीमारी की वजह से अपने साथियों से पीछे रह जाऊंगा? आपने फरमाया तुम हर किस पीछे नहीं रहोगे, जो नेक अमल करोगे उनसे तुम्हारे दर्जात में इजाफा होता जाएगा और तुम्हारे मर्तबे बुलंद होते रहेंगे और शायद तुम बाद तक जिंदा रहो, यहाँ तक कि बाज लोगों को तुमसे नफ़ा पहुँचे और कुछ लोगों को तुम्हारी वजह से नुकसान हो। ए अल्लाह, मेरे सहाबा इकराम की हिजरत कामिल कर दे और उन्हें एड़ियों के बल मत लौटा दे, यानी उनको मक्का में मौत ना आए,
یعنی بیچارے سعد بن قولہ جن کے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اظہار رنج و ترس کرتے تھے وہ مکہ ہی میں انتقال کر گئے. اور حضرت سعد بن ابی وقاص کے لیے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ دعا اور پیشین گوئی کی تھی ہمیں پتہ چلتا ہے کہ ان کو اللہ نے لمبی زندگی دی تھی اور پھر انہی کے ہاتھوں سے عراق اور ایران کی فتوحات کا سلسلہ بھی ہوا تھا اور بہت سے مسلمانوں کی حفاظت ہوئی تھی اور بہت سے کفار جو ہیں ان کو انہوں نے ہلاک کیا تھا. تو یہ وہ باسعادت دعا ہے جو ان کے حق میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی قبول ہوئی تھی. باب نمبر 20 مصیبت کے وقت سر منڈوانا منع ہے. حدیث نمبر 659 حضرت ابو موسیٰ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ ایک دفعہ وہ سخت بیمار ہو گئے, ان پر غشی طاری ہو گئی, ان کا سر ان کے گھر کی ایک عورت کے گود میں تھا, وہ رونے لگی. حضرت ابو موسیٰ میں اتنی طاقت نہیں تھی کہ انہیں منع کرتے, ہوش آیا تو کہنے لگے میں اس شخص سے بری ہوں جس سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اظہار برات فرمایا, اور بے شک رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے مصیبت کے وقت چلا کر رونے والی, سر منڈوانے والی اور گریبان پھاڑنے والی اور سے اظہار برات کیا ہے. گویا کسی مرض الموت میں, کسی بیمار کے سرحانے یا خود اپنی بیماری میں یا وفات کی خبر میں یہ نوحہ وغیرہ کرنا اور بین کرنا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے شدت سے منع کیا. کچھ کی نظر میں حرام ہے, کچھ کے نزدیک یہ مکروہ ہے, اور یہ اس پر کچھ کے نزدیک چونکہ عذاب کی وعید ہے تو یہ قبیرہ گناہ. باب نمبر 21 مصیبت کے وقت غمگین ہونا. حدیث نمبر 660 حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے, انہوں نے فرمایا کہ جب نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حضرت زید بن حارث رضی اللہ تعالیٰ عنہ, حضرت جعفر اور حضرت عبداللہ بن رواحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی شہید ہونے کی خبر آئی تو آپ غمگین ہو کر بیٹھ گئے. میں دروازے کی دراڑ سے دیکھ رہی تھی کہ ایک شخص آپ کے پاس آیا جس نے حضرت جعفر کی عورتوں کے رونے دھونے کا ذکر کیا. آپ نے حکم دیا کہ انہیں گریہ اور زاری سے منع کرو, چنانچہ وہ گیا, اس نے واپس آ کر عرض کیا وہ نہیں مانتی. آپ نے پھر فرمایا انہیں منع کرو, وہ دوبارہ آیا اور بتایا کہ وہ نہیں مانتی. آپ نے فرمایا انہیں منع کرو, وہ تیسری مرتبہ واپس آ کر کہنے لگا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کی قسم وہ ہم پر غالب آ گئی ہیں اور نہیں مانتی. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے آخر کار فرمایا جا ان کے منہ میں خاک جھونک دے. گویا میت کے اوپر نوحہ کرنے والے کے لیے آپ نے اس کے چہرے پر خاک جھونکنے کی تاکید فرمائی. ایک جگہ آپ نے فرمایا کہ وہ ہم میں سے نہیں ہے, ایک جگہ آپ نے کھجلی کے کرتے کی وعید, یہ کبیرہ گناہ ہے, یہ حرام ہے, یہ مکروہ ہے, یہ ناپسندیدہ عمل ہے. اللہ ہمیں صبر عطا فرمانا اور اللہ ہماری طاقت سے زیادہ ہم پر بوجھ نہ ڈالنا. باب نمبر 22 جو شخص مصیبت کے وقت اپنے رنج اور غم کو ظاہر نہ ہونے دے. حدیث نمبر 661 حضرت انس بن مالک رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ انہوں نے فرمایا حضرت ابو طلحہ کا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ایک بیٹا فوت ہو گیا اور حضرت ابو طلحہ اس وقت گھر میں موجود نہیں تھے. ان کی بیوی نے بچے کو غسل اور کفن دے کر اس کے گھر کے گوشے میں رکھ دیا. جب حضرت ابو طلحہ گھر آئے تو پوچھا لڑکے کا کیا حال ہے, باپ ہے نا, ظاہر فکر تو ہونی تھی. ان کی بیوی نے جواب دیا اسے آرام ہے اور مجھے امید ہے کہ اسے سکون میسر ہے. کیسے وہ بات کی نا کہ غلط بھی نہیں ہے اور تسلی بھی دے دی. ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سمجھے کہ وہ سچ کہہ رہی ہیں. راوی کے بقول ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ رات بھر اپنی بیوی کے پاس رہے اور صبح کو غسل کر کے باہر جانے لگے تو بیوی نے انہیں بتایا کہ لڑکا تو فوت ہو گیا. حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ہمراہ صبح کی نماز ادا کی اور رات کے ماجرے کی آپ کو خبر دی, جس پر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا امید ہے کہ اللہ تم دونوں میاں بیوی کو تمہاری اس رات میں برکت دے گا. ایک انصاری شخص کا بیان ہے کہ میں نے حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی نسل سے 9 لڑکے دیکھے جو حافظ قرآن تھے. سبحان اللہ, سبحان اللہ, میرا رب رحمان ہے, میرا رب حکیم ہے, میرا رب علیم اور خبیر ہے. اس کے ہر فیصلے جو بھی زندگی میں دنیا میں رونما ہوتا ہے اللہ کے حکم سے ہوتا ہے, اور جب اللہ کے حکم سے کوئی تکلیف آتی ہے تو اس میں اس حکیم کی کوئی نہ کوئی حکمت اور خیر ضرور قابل ضرور شامل خال ہوتی. کتنی بڑی تکلیف, ایک بچہ دنیا سے رخصت ہو گیا اور اس پر صبر کرنے والوں کو, ان اللہ مع الصابرین کرنے والوں کو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے اس کے بدلے اولاد دی اور اس بیٹے کے 9 حافظ بیٹے اور 4 صالح بیٹیاں عطا فرمائیں. اللہ صابروں کے اجر کو ضائع نہیں کرتا, اللہ محسنوں کے اجر کو ضائع نہیں کرتا. اللہ سبحانہ تعالیٰ قدردان بھی ہے, رحمان بھی ہے, مہربان بھی ہے. اللہ ہمیں صابر شاکر بنائے, ہماری طاقتوں سے زیادہ بوجھ ہم پر نہ ڈالے,
حضرت انس بن مالک اپنی والدہ ام سلیم اور اپنے والد ام طلحہ کا واقعہ بتاتی ہیں. اصل میں حضرت ابو طلحہ کسی سفر پر جا رہے تھے اور بیٹا بیمار تھا, بیوی نے روکا نہیں تھا اور پاؤں کی زنجیر نہیں بنی تھی. ارے مردوں کو ضروری کاموں کاجوں کے لیے فکر معاش کے لیے جانا ہوتا ہے, پیچھے سے بچہ فوت ہو گیا. کتنے صبر کے ساتھ ماں نے اپنے بچے کو غسل دیا, کفن پہنایا, رکھ دیا, اور شوہر جب سفر سے واپس آیا پیچھے سے بچہ بیمار, بچہ والد کی غیر موجودگی میں فوت ہو گیا. اب دیکھیں ان صحابیہ کا کردار کیا ہے, یہ رویہ ہے جو سمجھنے والے ہیں. شوہر سفر پر نکل گیا ہے, پیچھے سے بچہ بیمار فوت ہو گیا ہے. آج کے دور کی کوئی عورت ہوتی تو نوحہ اور فغاں اور بین اور بے صبری تو بات ہی بہت زیادہ ہے. شوہر کے گھستے سار شکوے اور شکایتیں, تم چھوڑ گئے تھے, اکیلی توڑ گئے تھے, پیچھے سے بچہ فوت ہو گیا, اگر ہوتے تو سنبھالتے, میرا کوئی پرسان خال نہیں. نہ شکوہ ہے, نہ شکایت ہے, نہ کسی ناراضگی, نہ کوئی تانا, نہ کوئی تشنا, صبر کا پہاڑ ہے یہ ماں. یہ وہ رودادیں جو مجھے اور آپ کو سیکھنی اور اپنانی ہے. کتنی خندہ پیشانی سے, ویلکمنگ طریقے سے شوہر کا استقبال کرتی ہیں, ان کی خدمت کرتی ہیں, کھانا پیش کرتی ہیں, وہ مطالبہ کرتے ہیں, جسمانی خواہش کا تعلق قائم کرتی ہیں. یہ صبر ہے, نفس کو گھبراہٹ سے روکا ہوا ہے. اور پھر تھکا ہارا شوہر اس کی ضرورتیں کھانے پینے جسمانی پوری کرنے کے بعد, وہ رب نے کیسا کرم کیا کہ وہ جو جسمانی تعلق تھا اس پر اللہ نے بیٹا اور پھر اسے نسل نیک صالح حافظ قرآن عطا فرما دیے. اور پھر یہ بھی دیکھیے کہ جب بیٹے کی وفات کی خبر ملتی ہے تو بھی حضرت ابو طلحہ رضی اللہ تعالیٰ نماز با جماعت مسجد میں ادا کرتے ہیں. اور پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے یہ خوشخبری اور یہ دعا ان کو ملتی ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں صبر کا مفہوم سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے, اور اللہ ہمیں ہر حالت میں راضی برضا رہنے والا بنائے. اللہ ہمیں ایسی بیویاں بنائے اور ان بہترین صفات سے متصف صحابیات کے رویے اپنانا ہم سب کے لیے آسان بنائے. باب نمبر 23 اشاد نبوی کہ اے ابراہیم ہم تیری جدائی سے رنجیدہ ہیں. حدیث نمبر 662 حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے ہے کہ انہوں نے فرمایا کہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ ابو سیف لوہار کے ہاں گئے جو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے رضائی والد تھے. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابراہیم علیہ السلام رضی اللہ کو لے کر بوسہ دیا اور اس کے اوپر اپنا منہ رکھ دیا. اس کے بعد دوبارہ ہم ابو یوسف کے گئے تو حضرت ابراہیم حالت نزا میں تھے. پس رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دونوں آنکھوں سے آنسو بہنے لگے. عبد الرحمن بن عوف رضی اللہ تعالیٰ نے عرض کیا, یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آپ بھی روتے ہیں؟ آپ نے فرمایا اے ابن عوف یہ تو ایک رحمت ہے. پھر آپ نے روتے ہوئے فرمایا آنکھیں اشکبار ہیں, دل غمگین ہیں, لیکن ہم کو زبان سے وہی کہنا ہے جس سے ہمارا مالک راضی ہے. اے ابراہیم ہم تیری جدائی سے یقیناً رنجیدہ ہے. کتنا تحمل ہے, اور یہ ہے وہ صبر, یہ ہے فطری تقاضوں کے اندر رہ کر صبر. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا یہ مدنی دور ہے. ہمیں پتہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی باقی ساری اولادیں تو مکی دور میں, اکثر روایات میں آتے کہ نبوت سے پہلے ہی حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بطن سے وہ دو بیٹے حضرت عبداللہ, حضرت قاسم, جن کے ساتھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی کنیت ابو القاسم, لقب طیب اور طاہر, اور پھر چار بیٹیاں حضرت زینب, حضرت ام کلثوم, حضرت رقیہ اور حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ, یہ سب حضرت خدیجہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے یہ بکی دور میں نبوت سے پہلے کی اولادیں ہیں. مدنی دور میں حضرت ماریہ قبطیہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ لونڈی کے طور پر آپ کو تحفہ دن شاہ مقوقس نے آپ کی خدمت میں بھیجا, آپ نے قبول کیا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے شریعت کے احکامات کے حوالے سے تمتع فرمایا, اور اللہ سبحانہ تعالیٰ نے پھر ان سے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو بیٹے ابراہیم رضی اللہ تعالیٰ عطا فرمائے. لیکن یہ چھوٹی عمر کے تھے. کچھ کتب میں نے دیکھا کہ ایک مرغ نے ان کی آنکھ میں چونچ ماری اور اس کی وجہ سے شدید علالت ہوئی, اور پھر اس بیماری سے تاب نہ لاتے ہوئے فوت ہو گئے. اور یہ ابو یوسف لوہار جو ہیں یہ وہ رضائی والد ہیں کہ جن کی زوجہ محترمہ نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بیٹے ابراہیم کی رضاعت کی تھی. گویا رضاعت کروانا درست اور جائز ہے, اور رضائی والدہ کا حق تسلیم کرنا, اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا طریقہ دیکھیں کہ آپ اپنے بیمار بچے کی عیادت کے لیے تشریف لے جا رہے ہیں, بوسہ لے رہے ہیں, اس کے گال پر اپنا گال مبارک رکھ رہے ہیں, بچوں سے کتنی محبت ہے, کتنے پیار کا اظہار ہے.
वो एक बद्दू आया था और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बच्चे को गोद में बिठाया हुआ था और आप प्यार कर रहे थे, तो उस बद्दू ने कहा कि आप तो अपने बच्चों से इतना प्यार करे, मेरी तो इतनी औलाद है, मैं तो उनसे मोहब्बत इस तरह नहीं करता। तो आपने फरमाया अगर अल्लाह ने तेरे दिल से रहम को सल्ब कर लिया तो फिर हम क्या करें। तो ये वो मोहब्बत है। और फिर रोना ये फितरी है, ये रोया जा सकता है, लेकिन जबान से कोई गैर हक, अल्लाह से शिकवा, शिकायत, बेसब्री के जुमले ये इस तकलीफ की हालत में नहीं निकलेंगे। बाब नंबर 24 मरीज के पास रोना, हदीस नंबर 663। हजरत अब्दुल्ला बिन उमर रजी अल्लाह तआला से रवायत है कि उन्होंने फरमाया हजरत साद बिन उबादा रजी अल्लाह तआला बीमार हो गए तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हजरत अब्दुर्रहमान बिन औफ, साद बिन अबी वकास, अब्दुल्ला बिन मसूद रजी अल्लाह तआला की मैयत में उनकी इयादत को तशरीफ ले गए। और जब आप वहां पहुंचे तो उसे अपने अहले खाना के दरमियान पाया। आपने पूछा क्या इंतकाल हो गया, तो आप लोगों ने अर्ज किया नहीं या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। फिर आप रो पड़े और आपको रोता देखकर दूसरे लोग भी रोने लगे। इसके बाद आपने फरमाया खबरदार, अल्लाह ताला आँख से आंसू बहाने और दिल में रंजीदा होने पर अजाब नहीं देता, बल्कि आपने अपनी जबान की तरफ इशारा फरमाया इसकी वजह से अजाब या रहम करता है, और बेशक मैयत पर उसके अजीजों के चिल्ला कर गिरिया और जारी करने से उसे अजाब दिया जाता है। उम्मीद है कि जो मैंने पीछे बताया वो बात समझ आ गई होगी। बाब नंबर 25, नौहा और गिरिया गारी से मुमानियत करना और उसे डांटना, हदीस नंबर 664। हज़रत उम्मे अतिया रज़ी अल्लाह तआला अन्हा से रवायत है कि उन्होंने फरमाया कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बैत लेते वक्त हम लोगों से ये अहद दिया कि नौहा नहीं करेंगी, मगर इस अहद को सिर्फ 5 औरतों ने पूरा किया, यानी उम्मे सुलैम ने, उम्मे अला ने, अबू सबरा की बेटी जो माजा की बीवी थी, और मजीद 2 औरतों का, या यूँ कहा कि अबू सबरा की बेटी, माजा की बीवी और एक कोई दूसरी औरत थी। जहाँ सहाबा को नाम याद नहीं होता था, ये हिफाजत हदीस भी नज़र आ रही है और पता चल रहा है कि आप बैन ना करने पर आप वादा भी लेते थे और आप बैत भी करते थे। बाब नंबर 26, जनाजा देकर खड़े होना, हदीस नंबर 665। हजरत आमिर बिन रबिया रजी अल्लाह तआला से रवायत है कि वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बयान फरमाते हैं कि आपने फरमाया जब तुम में से कोई जनाजा देखे, खा उसके साथ ना जाए मगर खड़ा जरूर हो जाए, हत्ता कि वो जनाजे को पीछे छोड़ दे या खुद उसके पीछे हो जाए या पीछे छोड़ने से कबल उसे जमीन पर रख दिया जाए। इसी तरह बाब 27, जनाजे के लिए खड़ा हो तो कब बैठे, हदीस 666। हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला से रवायत थे कि उन्होंने मरवान का हाथ पकड़ा और वो दोनों एक जनाजे के साथ थे और जनाजा रखे जाने से कबल बैठ गए। इतने में हजरत अबू सईद खुदरी रजी अल्लाह तआला आ गए, उन्होंने मरवान का हाथ पकड़कर उसे कहा उठ खड़ा हो। यकीनन अबू हुरैरा को मालूम है कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें मना फरमाया, इस पर हजरत अबू हुरैरा रजी अल्लाह तआला ने फरमाया उसने सच कहा। बाब नंबर 27, यहूदी के जनाजे के लिए खड़ा होना, हदीस नंबर 2667। हज़रत जाबिर बिन अब्दुल्ला रजी अल्लाह तआला से रवायत है कि उन्होंने फरमाया हमारे सामने एक जनाजा गुजरा तो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खड़े हो गए, हम भी खड़े हो गए। हमने अर्ज किया या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ये तो यहूदी का जनाजा है। आपने फरमाया जब तुम जनाजा देखो तो खड़े हो जाया करो। बाब नंबर 29, औरतों के सिवा सिर्फ मर्दों को जनाजा उठाना चाहिए। अच्छा जनाब, पहले यहाँ पर देख लें कि जनाजे के लिए खड़े होने का तसव्वुर क्या है। जनाजे के लिए खड़े होने का तसव्वुर कुछ मुहद्दिसीन बताते हैं ये उन फरिश्तों के अदब और एहतराम में है जो मैयत की रूह को ले जाने के लिए आते हैं और उसके साथ होते हैं, तो उन फरिश्तों के अदब और एहतराम के लिए खड़े होने का तसव्वुर बताया जाता है। और फिर जाहिर है एक शख्स के साथ जो रिश्तेदार हैं वो गम की हालत में है, तो उनके गम को गोया सपोर्ट करने के लिए, मतलब एक शख्स इतनी गम और इतनी परेशानी और दुख की हालत में और बाकी जैसे मस्त हैं, बैठे हुए गप्पे लगा रहे हैं, वो उसमें मस्त रहे, ये कुछ अदब का सलीका नहीं है। तो उनकी गम गुसारी के लिए, उनके दिल के दुख को महसूस करके उनके साथ एक शामिल होने का एक एहसास उनको तसव्वुर देने के लिए, और दिल की सर्दमोरी और बेखबरी का रवैया या दिल की सख्ती का रवैया जो है इसके इजहार से बचने के लिए। और फिर दूसरी बात यह कि मैयत के एहतराम के लिए भी, कि एक शख्स की जिंदगी का अगला सफर शुरू हो रहा है और इतना मुश्किल मरहला शुरू हो रहा है, वो अगले सफर पर रवाना हो रहा है, और दूसरे खड़े होने से क्या होगा कि हम अपनी बाकी सरगर्मियों से जरा हटके थोड़ी देर के लिए खड़े होने वाले उस जनाजे की तरफ मुतवज्जे होंगे, ध्यान होगा और उसके लिए बख्शिश की दुआ करने का भी एक एहतमाम मुमकिन होगा, तो इसलिए खड़े होने की ताकीद की जा रही है। मेरा ख्याल है इसको यहीं पे छोड़ते हैं और इंशाल्लाह कल यहाँ से आगे शुरू करेंगे। कल इंशाल्लाह ताला हम अपनी किताबुल जनाइज़ जो है इसको पूरा करेंगे।
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين ثم آمين.